done. Okay guys, good evening and welcome to the class. So बहुत दिनों के बाद सबको लोग मिल रहे हैं in my GK class. So I'll be covering defense GK. Particularly defense GK की अगर मैं बात करता हूँ तो defense GK में हमारे army, navy, air force के weapon systems, defense exercises, ranking and structure. This is a broad topic. This is a topic जिससे हमारी क्या होती है classes questions आते हैं लगभग 4 से 5. 4 to 5 questions used to appear each and every time, guys. Okay. तो इस पे थोड़ा सा यू नीड टू पुट अ एम्फेसिस ऑन दिस थिंग, क्योंकि ये सारी चीजें जो मैं बताऊंगा उस पे क्वेश्चन तो बनेंगे. अपार्ट फ्रॉम दैट आई विल गिव यू सम एक्स्ट्रा नॉलेज आल्सो, सो दैट वेपन सिस्टम्स में नॉट ओनली इन रिटन एग्जाम, एसएसबी में भी ये तुम्हें काम आने वाला है. ठीक है, तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट आई विल बी गोइंग थ्रू द रैंकिंग एंड स्ट्रक्चर. तो रैंकिंग एंड स्ट्रक्चर के बारे में अगर मैं बात करता हूँ, इफ यू हैव एनी डाउट बच्चों, जेन्युइन क्वेरी होगी, यू जस्ट पुट अप योर रेज योर हैंड और जस्ट टेल मी I want to ask something. ठीक है, all right, got it बच्चों? अरे इसको make it complete. Like our, it's a usual class, just getting recorded, nothing extra. ठीक है, कहीं भी कोई भी doubt होगा, just let me know. It's for your good. I'm recording it because these things will be require. You will be requiring this lecture again and again. ये 10 number हैं जो easily you can pocket it. Getting my point? So सबसे पहले जो चीज है that is what I'm going to tell you is the ranking. Ranks, officer ranks. ठीक है, you all of you are officer cadets, so we'll be going through the officer ranks of the army, navy and air force. And first of all, that as you can see on the screen, that here we have army, here we have air force, and then here we have navy, guys. ठीक है, so what will be happening? First rank in the army is lieutenant. Okay. This is bottom to up approach. This is bottom to up. So yes. So screen नहीं दिख रही है. Sorry. Just give me a second, guys. I forgot to share it. एक second रुकना. Now visible to all of you. Yes. Fine. Yes, sir. So these are the equivalent ranks of the Indian Armed Forces. These are particularly for who? Officers. ठीक है? This is particularly for officers, guys. All right. So bottom to up we will be going. In army, the first rank, once you got commissioned, what is the first rank that you got? This is lieutenant. Then 2 years of service, you get the rank of a captain. Then 7 years of service completion, you got into major, then lieutenant colonel. Then after 13 years, then colonel, after 20 years, then it goes on from here. It is basically after that, it is based on the education qualification and the eligibility criteria. So this is the ranking structure. Lieutenant, captain, major, lieutenant colonel, then brigadier, then major general, then lieutenant general, and then field marshal. Ab hota kya exam mein? Exam mein kya hoga? They will ask you a question, who is equivalent to colonel in Air Force? Which rank is equivalent to colonel in Air Force? They'll give you options. They'll give you a few options like Air Commodore, Group Captain, Wing Commander, or Air Marshal. So, who is equivalent to Gunner? Group Captain. And in AV, it is Captain. Okay. So, what you have to do? ये सारी ranks आपको याद कर लेनी है. Army की, Navy की और Air Force की. FCAT guys, particularly भूलना मत Air Force की ranking structure. आपको पता होना चाहिए कि Flying Officer से you start. Once you join the Air Force Academy, you are a flight cadet. Then you get converted into a flying officer. There was a rank below flying officer that was pilot officer, जो कि अभी नहीं है. जैसे army में second lieutenant होता था, इसमें भी अभी वो हटा दी गई हैं ranks. ठीक है? तो flying officer, उसके बाद flight lieutenant, then squadron leader is there, then wing commander, then group captain, then we have air commodore, then we have air vice marshal, then air marshal, then air chief marshal, who is the chief of the air staff that we call it. And then Marshal of the Air Force. Bacho, who is the Marshal of the Air Force? Arjan Singh. Only 5-star officer of the Indian Air Force was Air Marshal. Marshal Arjan Singh. उनके नाम पे एक एयर बेस भी है जिसको कि कन्वर्ट कर दिया गया है उनके नाम से. What is the base named? बताओ.
ही इज द ओनली मार्शल ऑफ द एयर फोर्स अर्जन सिंह. इस पे एफकेट में क्वेश्चंस हैज अपीयर्ड एंड इनके नाम पे एक बेस भी है. हु वांट्स टू टेल मी व्हाट इज द नेम ऑफ द बेस दैट इज सिचुएटेड इन वेस्ट बंगाल. बताओ, कैन एनीवन टेल मी? पानागढ़. काव्या, डू यू नो द आंसर? Air Force Station Panagarh has been renamed as Air Force Station Arjan Singh. It is the base of T-130J Super Hercules. That is a transport aircraft made by Lockheed Martin. ठीक है? Now we will talk about the rank of the Navy. In Navy, the rank guys start from sub lieutenant. उसके बाद आपका lieutenant, then आपका आता है lieutenant commander, then captain. This particular question of captain and the equivalent rank has appeared in AFCAT as well as CDS, then Commodore, then Rear Admiral, then Vice Admiral, then Admiral is Chief of Naval Staff, CONS that we call it, then Admiral of the Fleet. There is no Admiral of the Fleet in the Indian Navy till now. There are two Field Marshals in Indian Army. And who are they? Field Marshal Saimanekshaw and Field Marshal Karyappa. K.M. Karyappa and SHFJ Manekshaw that we call it Sam Manekshaw. Okay, we used to call him like affectionate name tha. Unko pyar se bola jata tha Sam. ठीक है बच्चों, got it? यहाँ तक का सारा समझ में आया? तो this was easy ranking structure. Yes, sir. नहीं है? हाँ. Anyone of you have any doubt? बताओ, तो पूछो मेरे से. Sir, एक doubt है. हाँ. Sir, first field marshal general Karyappa थे कि Sam Manekshaw थे? क्योंकि इसमें confusion है. First field marshal जो बनाया गया था, who will answer this question? कोई है दुरंधर हमारे पास? Sir, वो Manekshaw ही होंगे शायद. Sam Manekshaw. Sir, because he was from the first batch of IMA 1932. It's your class guys, तुम्हारी क्लास है, बताओ किसको आता है? One by one. Will you speak first? Yes. There are only two field marshals. M. Karyappa and then Manekshaw. Okay. Manekshaw, there is a movie also coming up in which Vicky Kaushal is the main character. There are students still joining in. Let me add them. Yes. Now no one will be allowed after this. ठीक है guys. So ये वाली चीजें आप लोगों को समझ में आई? Easy, very easy stuff. Nothing to be like, कोई इतना ज्यादा technical नहीं है, कुछ भी नहीं है. समझ में आ रही है चीजें? अब पर्टिकुलरली देखो, इसमें से तीन से चार तरीके के क्वेश्चन तुम्हारे बनेंगे. एक तो तुम्हारी बनेंगे रैंकिंग पे. तो व्हाट यू हैव टू डू, आर्मी की सारी रैंक्स ऊपर से लेके नीचे तक, नीचे से लेके ऊपर तक सारी याद कर लेना. दिस इज द टॉप रैंक. फील्ड मार्शल हमारे पास दो है, मनेकशॉ एंड करियप्पा. मार्शल ऑफ द एयरफोर्स हमारे पास एक है, एफकेट में क्वेश्चन आ रखा है. और एयरफोर्स का कौन सा बेस उनके नाम से कन्वर्ट किया गया था, उस पर भी क्वेश्चन आ रखा है. उस बेस पे कौन सा एयरक्राफ्ट था, उस पर भी क्वेश्चन आ रखा है. तो पानागढ़ में हमारे पास है C-130J दैट वी कॉल इट सुपर हर्कुलिस. And it is a transport aircraft. Origin or country of origin is United States of America, made by Lockheed Martin. ठीक है गाइस, इतना डीप यू हैव टू गो डाउन. इफ यू आर एन एयरफोर्स कैडेट, इफ यू आर एन एयरफोर्स एस्पिरेंट, एसएसबी में, एफएसबी में, दे विल आस्क यू अबाउट द एयरक्राफ्ट्स. अभी आई विल कम ऑन टू दैट. अभी वो सारी चीजें भी आई विल टेल यू. और भी बहुत सारा नॉलेजेबल कंटेंट है आज की क्लास में. 8 से 10 मार्क का कंटेंट है. ये तुम्हारा सॉर्टेड हो जाएगा, उसके बाद जीवन में तुम्हें डिफेंस की जगह नहीं पढ़नी पड़ेगी कभी भी. ठीक है, तो थोड़ा सा फोकस होकर देखना. चलो आगे चलते. नेवी की रैंक्स आपको मैंने बताई. ये क्वेश्चंस कुछ इन पे रैंकिंग पे बन सकते हैं. अब आपको क्या करना है, व्हाट इज योर टास्क? वंस आई विल बी ओवर विद माय क्लास, आई विल गिव यू द नोट्स. ये सारे नोट्स तुम्हारे पास जाएंगे. अपने को क्या करना है, इक्विवेलेंट रैंक. जैसे ये है ना, साइड बाय साइड यू हैव टू पुट इट. ये लेफ्टिनेंट के इक्विवेलेंट फ्लाइंग ऑफिसर होता है. ये तो पहली रैंक है, तो आप बनोगे तो जब आपको सबसे पहली रैंक यही मिलने वाली है. ठीक है, ये तो आपको वैसे भी याद हो जाएगी. उसके बाद ये देखना, ऊपर जाते हुए
कि इक्विवेलेंट रैंक अलग अलग सर्विसेज में एक दूसरे के बराबर में कौन कौन सी हैं, वो याद करोगे पेपर में क्वेश्चन आ गया पूरा का पूरा सही हो जाएगा। चलो नाउ नाउ गाइज वी विल बी मूविंग ऑन टू आर्मी वेपन्स। ठीक है, हाउ मेनी ऑफ यू आर एक्साइटेड टू नो अबाउट दिस आर्मी वेपन्स एंड ऑल, हाउ मेनी आर्मी गाइज आर देयर ओनली फॉर आर्मी? मी सर। यार तुम लोगों का जोश इतना ठंडा सा है यार। मैं हूं सर। और कितने आर्मी वाले? मोस्टली तो हमारे पास आर्मी वाले बच्चे हैं। आईएमए गाइस, आईएमए ओटीए, देयर इज अ गुड न्यूज कमिंग इन। ओटीए के लिए, लड़कियों के लिए ओटीए को परमानेंट कमीशन में कन्वर्ट, लाइक ओटीए में परमानेंट कमीशन दे रहे हैं लड़कियों को। पढ़ा था मैंने, न्यूज भेजी थी एक। यस सर। हां सर। ओके, सो दिस इज अ गुड न्यूज फॉर गर्ल्स। तुम लोग पढ़ना चालू कर दो, एक बार आर्मी में गए, ऐसा नहीं है कि एसएससी मिलेगा, पीसी में भी कन्वर्ट होने के चांसेस है इफ योर सर्विस रिकॉर्ड इज गुड। ठीक है गाइस, सो जस्ट बी वेरी वेरी फोकस्ड ऑन योर सीरियस एग्जाम प्रेप। नाउ मूविंग ऑन, आर्मी वेपन्स पे हम लोग आएंगे, वेपन्स एंड इक्विपमेंट्स ऑफ इंडियन आर्मी बच्चों। ठीक है, आई विल बी कन्वर्टिंग इट लाइक इनटू अ वेरी वेरी इजी लैंग्वेज। क्या क्या राइफल्स हम लोग यूज करते हैं, मेन जो वेपन सिस्टम्स हैं हमारे पास, तो देख लो थोड़ा सा। विजिबल टू ऑल ऑफ यू, सबको दिख रहा है स्क्रीन पे? यस सर। परफेक्टली फाइन। ओके, तो द राइफल दैट फर्स्ट वी यूज इट इज AK-203। ठीक है ना, तो ये इंसास है पर्टिकुलरली, AK-203 जिसको बोलते हैं, AK-203 राइफल, इंडियन आर्मी का मेन जो पर्टिकुलर हमारा एक वेपन है AK-203 है। ठीक है ना, ये क्या है हमारे पास, पहले इंसास हम यूज करते थे, इंसास का फुल फॉर्म है इंडियन स्मॉल आर्म सिस्टम। व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ इंसास? इंडियन स्मॉल आर्म सिस्टम। ये ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड बनाती थी इंसास को। ठीक है, अब 70% ऑफ इक्विपमेंट जो है हमारा आर्मी का है वो हो चुका है पुराना, उसको रिप्लेस करने के लिए विंटेज जो इक्विपमेंट्स उसको रिप्लेस किया जा रहा है, AK राइफल्स आ रही है। इंसास में प्रॉब्लम क्या होती थी बच्चों, पहले एक तो वो जाम हो जाती थी। ठीक है ना, जहाँ पे भी वेदर कंडीशन चेंज होगी, ज्यादा गर्मी है या ज्यादा बर्फ पड़ रही है, तो वहां पे वो नहीं फंक्शन करेगी प्रॉपरली, इट विल मिस फायर और समथिंग, टेक्निकल फॉल्ट विल हैपन। है ना, ऑटोमेटिक मोड में चली जाती थी राइफल, 3 से 4 बस्ट फायर कर दो उसके बाद वो ऑटो फायर करती थी अपने आप। ये इसके साथ प्रॉब्लम थी, तो इसकी वजह से हम उसको AK-47 से ऑयल फॉलिंग होती थी, ऑयल गिरता था आंखों में उसके दौरान। तो इसकी वजह से हम लोगों ने क्या किया, इंसास को इससे रिप्लेस करिया। Who will tell me what is the full form of AK? सर K का पता है? And who invented AK-47 का आविष्कार किसने किया था बच्चों? ये बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है, जो एनसीसी का होगा ना वो तो पक्का बता देगा। सर क्लैशनिकोव नाम का एक मतलब आदमी था, उसने ही ये डिजाइन बनाया था। ए का नहीं पता सर, लेकिन ए का क्या मतलब है? भावेज करेक्टली राइट, मिखाइल क्लैशनिकोव। हाँ, उस बंदे का नाम मिखाइल था सर, मिखाइल क्लैशनिकोव। ए का मतलब क्या है, ऑटोमेटिक या ऑटोमेटेड? और ये इसका सरनेम था, उसका बंदे का नाम था मिखाइल, he was a Russian person, he is still alive, ठीक है? तो मिखाइल क्लैशनिकोव, ठीक है ना? Most widely used weapon inside the world, most widely used, कहीं भी पकड़े जाएगी, कहाँ पे? AK-47 से आतंकवादी फायर कर रहे थे, AK-47 से हमारे ट्रूप्स भी यूज करते हैं, now we are converting them into अलग अलग तरीके के weapons, जैसे TAR-21 हम यूज करते हैं अभी, और भी weapons यूज करते हैं। ठीक है ना, SF वाली टार वगैरह यूज करते हैं ना, जो इजरायली वेपन्स है मेनली पर्टिकुलरली। ठीक है, मिखाइल क्लैशनिकोव ने बनाया था, तो उसके नाम से दिस के हैज बीन टेकन आउट, सो इट इज एन ऑटोमेटिक वेपन। ठीक है, आगे मूविंग ऑन गाइस, अब ये देखो, ये थोड़ा सा हिस्ट्री है, गन्स ऑफ इंडियन आर्मी कौन कौन सी है मैं आपको बता देता हूँ। ये देखो, इंडियन स्टोरी की बात करें, 1994 से 1995 में हम लोगों ने क्या किया था, इंसास लगाई थी, इंसास आई थी, ये जो कैन यू सी दिस सोल्जर, इसके हाथ में ये वाली राइफल दिख रही है तुम्हें? कौन सी राइफल है ये? इंसास है। ये इंसास है। इंसास हैज बीन मेड बाय ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड हमारे देसी हथियार बनाने के कारखाने हैं। ठीक है, तो अब इसमें टेक्निकल ग्लिचेस होते थे, तो 7.262 mm की AK-47 को ऑर्डर किया गया था नॉर्थ ईस्ट और JNK में सोल्जर्स को देने के लिए। ठीक है ना, अभी हमारे पास 2.25 लाख के आसपास राइफल्स की रिक्वायरमेंट है, इतने कारबाइन चाहिए, 16,000 लाइट मशीन गन चाहिए, और 3,500 स्नाइपर चाहिए, एंड वी आर
ब्रॉडली इनटू मॉडर्नाइजेशन मोड गाइस, ठीक है ना। नाउ एक जो नया वेपन आ रहा है AK-203, एज यू नो दिस इज द लेटेस्ट डिफेंस न्यूज कि ये CDS के पेपर में भी आ रखा है। AK-203 इज एन अपग्रेडेड वर्जन ऑफ दिस AK-47। इट्स एन अपग्रेड टू विच वन? AK-47। इट इज मेड बाय रशियन कंपनी क्लासनिकोव कंसर्न, जो AK-47 पर्टिकुलरली जो प्राइमरी कंपनी थी जो मिखाइल क्लासनिकोव ने बनाई थी वो बनाएगी। नेवल कमांडोज को बोलते हैं माकोस। देखो एक और क्वेश्चन इसमें से अपीयर हुआ, व्हाट आर द नेवल कमांडोज आर कॉल्ड? माकोस, है ना। ये इसका 103 वाला वर्जन यूज करते थे, दे यूज्ड टू यूज 103 वर्जन ऑफ AK, ठीक है गाइस। एज द क्वेश्चन हैज अपीयर्ड अबाउट द माकोस, कैन एनीवन टेल मी व्हाट इज द स्पेशल फोर्सेस ऑफ द इंडियन आर्मी इज कॉल्ड एज? पैरासेफ सब, पैरासेफ गरुड़ Para-SF is called the Special Forces of Indian Army. In Indian Air Force, we have Garud Force. Garud. In Navy, we have MACOS. MACOS is Commando Marine. Short form is Marine Commandos. Ka short form hai MACOS. Theek hai? And Anti-Hijacking Squad is also there. What is it? It's called NSG, National Security Guards. NSG, yes. Okay. All right. So these are also called as Black Cat Commandos. Now, moving on, OFB has been making this joint venture बनाया गया है Klasnikov के साथ and Rosbaron Export. These are the weapon companies of Russia. Rosbaron Export and Klasnikov, ये दोनों weapon companies हैं. Stake होगा 50%, 42% में 7.5% respectively. Collab करेंगे, they will make them in India only. ठीक है ना? After the collaboration, you know how the transfer of technology works. They will transfer their technology. अब डिफेंस कॉरिडोर इज ऑल्सो इन द मेकिंग गाइस, डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर बनाया जा रहा है अलीगढ़, आगरा, झांसी, चित्रकूट, यहाँ पे चार जगहों को जोड़ के एक डिफेंस ये बनाया जा रहा है ना। व्हाई इट इज बीइंग मेड, यहाँ पे क्या है, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, क्या है, डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग को सपोर्ट करने के लिए मटीरियल है, लेबर है, रॉ मटीरियल की सप्लाई आसानी से की जा सकती है ना, और जगह भी अवेलेबल है, R&D फैसिलिटीज भी यहाँ पे खोली जा सकती है, और 3000 हेक्टेयर से ज्यादा की जमीन खाली पड़ी है तो उसको वो लोग यूज कर लेंगे। ये यूपी गवर्नमेंट ने वो प्रोवाइड करा दिया। अब AK-47 के बारे में डिजाइन, यस एनीवन वांट्स टू से एनीथिंग? नो सर। फाइन। AK-203 और हां सर, वो शाला आई थिंक रिक्वेस्ट भेज रही सर, वो विजय ने मैसेज डाला, काफी देर से ट्राई कर रही है सर वो। एक सेकंड, आई टोल्ड यू टू जॉइन ऑन टाइम ना, this happens when you don't join on time. Fine, okay, edit. चलो आगे बढ़े। अब ये देखो इसकी टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस के बारे में अगर मैं बात करूं बच्चों, तो ये कुछ इस तरीके से दिखाई देती है तुम्हारी बंदूक, दिख रहा है? This is the piston grip, this is the butt. NCC guys might be correlating with it. Yes sir. ठीक है, चैम्बर है ये, ये इसकी मैगजीन है, ये इसकी पर्टिकुलरली, ये दिस इज द मैगजीन, दिस इज द बट, ये इसका ट्रिगर है, ये बेनेट है इसकी, ये फ्लैश हाइडर है, और ये इसकी बैरल है ना। तो पर्टिकुलरली क्या है, राइफल ये है 5.56 mm, कौन सी है विजय? तो ये तो फायरिंग करी हुई है, कौन सी है? इंसास है, ये इंसास है। नाउ ये देख लो अब ये कौन सी है फिर, नाउ दिस इज कॉल्ड AK। गूज़बम्स आया इसको देख के, दिस इज व्हाट नाउ एन इन्फेंट्री सोल्जर विल बी गेटिंग। ओके, this is called AK-203. It is most modern weapon system inside in the world. ठीक है ना? At present, this is the most modernized rifle that an infantry soldier can use. ठीक है? Durable है, tough है. Yes, Aniket. Sir, नीचे grenade launcher है. Yes, we can attach it to that. Yes, sir. ठीक है? तो make in India के through बनाई जाएगी. Make in India scheme के बारे में. Laser है. Yes. वो लेजर के लिए है वो, हाँ वो ले, दिस इज द लेजर, लेजर अटैचमेंट गाइस यहां पे लगेगा, ठीक है ना। दिस इज अ ग्रेनेड लॉन्चर पर्टिकुलरली, ठीक है ना। ऑल दिस एंड यू कैन सी द ट्रिगर आल्सो इफ समवन वाज आस्किंग ना, ये देखिए अलग, दिस इज, दिस अटैचमेंट इज टोटली डिफरेंट, ये अलग से अटैच किया जाता है, दिस वन इज दिस, दिस असेंबली इज टोटली डिफरेंट, एंड दिस, दिस इज द मेन राइफल का ट्रिगर। Getting my point, this is the magazine of AK-203. Got it? All right. Moving on to further details, guys. Howitzer के बारे में आ जाते हैं थोड़ा सा। बच्चों, we have to cover a lot of things.
तो थोड़ा सा फोकस रहना। होविजर्स जानते हो, तो समझते हो ना होविजर का मतलब आर्टलरी, होविजर इज कॉल्ड आर्टलरी। नाउ आई विल जूमिंग इट सो दैट यू कैन, मोस्ट ऑफ यू गाइस माइट बी ऑन मोबाइल सो यू कैन सी इट वेरी वेरी क्लियरली। अभी बताऊंगा, धनुष इज एन आर्टिलरी सिस्टम दैट इज बीइंग मेड बाय द ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज बोर्ड। हमारे यहाँ पे जो हथियार बनाने के कारखाने ना, ओएफबी जिसको बोलते हैं, है ना, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड कोलकाता एंड मैन्युफैक्चर्ड बाय जबलपुर बेस्ड गन कैरेज फैक्ट्री, ये यहाँ पे बनी गई है। ओएफबी कोलकाता ने डेवलप किया है इसको और गन कैरेज फैक्ट्री ने इसको बनाया है। दिस इज कॉल्ड एज देसी बोफोर्स। यू नो विच गन वॉज यूज ड्यूरिंग द कारगिल वॉर? बोफोर्स। बोफोर्स कहाँ की थी बोफोर्स? धीरे धीरे करके तो हमें नीड अराइज हुई किसकी, वी शुड मेक अ ओन वेपन सिस्टम। देन वी डेवलप दिस धनुष। धनुष इज अ होविट्ज़र, पर्टिकुलरली टेक्निकली और समय के हिसाब से बहुत ज्यादा एडवांस्ड है, ठीक है ना। 155 mm की जो हम इंडियन फील्ड गन यूज करते थे ना पहले, 155 mm की, और लाइट फील्ड गन यूज करते थे 122 mm की, उसको रिप्लेस करने के लिए क्या किया है LOC पे हम लोगों ने इसको बनाया है। कैन यू सी दिस? दिस इज धनुष। दिस इज धनुष। यस, ट्रक के पीछे लगाओ और इसको खींच के आप कहीं भी ले जा सकते हो, या हेलीकॉप्टर में टांग के पहुंचा दो उसको ले लद्दाख में। मतलब इसकी जो कैलिबर है 155 mm का है, रेंज 38 किलोमीटर तक ये गोला दाग सकती है अपना, -3 degrees से लेकर 70 degrees तक इट कैन ऑपरेट। क्रू इसके लिए 4 से 6 बंदों का चाहिए, 15 सेकंड में 3 राउंड निकाल देती है, समझ रहे हो। सस्टेन 60 राउंड इन 60 मिनट, यानी कि 1 राउंड पर मिनट, दिस इज द रेट ऑफ फायरिंग। व्हाट एल्स यू कैन एक्सपेक्ट फ्रॉम अ गन सच बिग? लोड करने में भी टाइम लगता है, उसको ट्रिगर पुल करने में भी टाइम लगता है, बट एट सच अ हाई स्पीड 60 गोले 60 मतलब एक घंटे में 60 बार फायर कर सकती है। इट इज सो एफिशिएंट गाइस, ठीक है। इसके कुछ एडवांटेजेस भी हैं। ये एक पर्टिकुलरली एक टेक्निक यूज करती है जिसको बोलते हैं ऑटोमेटिक गन अलाइनमेंट एंड पोजीशनिंग सिस्टम, AGAPS। दीज आर्टिलरी गाइज माइट बी अकस्टम्ड विद दिस थिंग कि ये टेक्निक ये यूज करते हैं। पर्टिकुलरली इतना ज्यादा डीप डाउन वी विल नॉट गो, जस्ट नो कि इंडियन जो हमारी एक बोफोर्स को रिप्लेस करने के लिए जो होविट्ज़र है उसका नाम है धनुष, मेड बाय ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड, ठीक है ना। अब एक क्वेश्चन और अराइज होता है, वी ऑल्सो एक्वायर्ड द M777 होविट्ज़र्स फ्रॉम USA, यू नो अबाउट इट? ये वेपन एक्वायर किया है हमने, ठीक है ना, ठीक है। तो M777 होविट्ज़र जो है इसके बारे में भी क्वेश्चन सीरियस के एग्जाम में आ रखा है। M777 होविट्ज़र इज आल्सो अ गन, आर्टिलरी का पार्ट है ये, हमने यूएसए से और इसको हेलीकॉप्टर से उठा के आप कहीं भी ले जा सकते हो। कैन यू सी दिस इमेज? दिस इज M777 होविट्ज़र। तो M777 जब ला रहे थे तो उसी से मिलता जुलता ये हमारा जो है धनुष है, इसको ATAGS भी बोलते हैं धनुष को, ठीक है ना, ये उसी से मिलता जुलता है और इसको तुम हेलीकॉप्टर पे लगा के कहीं भी ले जा सकते हो। वी आर इन द मॉडर्नाइजेशन फेज पर्टिकुलरली। नाउ थोड़ा सा मैं तुम्हें बता देता हूँ ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज बोर्ड के बारे में, आर्मी का वी आर अबाउट टू फिनिश। बच्चों ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज बोर्ड जो होता है हमारा खुद का हथियार बनाने का कारखाना है इंडिया के अंदर, ये आता है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर। रिसर्च जितना भी होता है, डेवलपमेंट जितना भी होता है, प्रोडक्शन जितना भी होता है, जितनी भी टेस्टिंग होती है, मार्केटिंग होती है, उसका लॉजिस्टिक्स, एयर लैंड एंड मरीन सिस्टम्स का, वो सारे ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज बोर्ड बनाते हैं। जितने भी बंदूक की गोलियां होती है वो सारे OFBs बनाते हैं हमारे यहाँ के, ठीक है। इट इज अ पर्टिकुलरली मिनी रत्ना कैटेगरीज में आते हैं ये लोग अभी फिलहाल के लिए। एंड फोर्थ आर्म ऑफ डिफेंस इसको बोला जाता है, फोर्स बिहाइंड द आर्म फोर्सेस, क्योंकि जितने भी वेपन रिक्वायरमेंट हमारी लोकली पूरी करते हैं वो ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज बोर्ड पूरा करते हैं। हेडक्वार्टर इज इन कोलकाता। 18 मार्च से सेलिब्रेट इज ऑर्डिनेंस फैक्ट्री डे इन इंडिया। Once included in large numbers, धनुष के बारे में बात हो रही है, ये इंडिया को बहुत ज्यादा एक पावरफुल फोर्स प्रोवाइड करेगा। अब आता है त्रिकाल, एक कॉर्नर शॉट राइफल है हमारे पास, त्रिकाल जिसको बोलते हैं, है ना। कॉर्नर शॉट वेपन सिस्टम के बारे में कैन एनीवन टेल मी व्हाट इज अ कॉर्नर शॉट वेपन सिस्टम? त्रिकाल
दिस इज अ कॉर्नर शॉट वेपन सिस्टम. क्या होता है कॉर्नर शॉट, यानी कि व्हेन यू आर सिटिंग लाइक कॉर्नर टू कॉर्नर फायरिंग करने के लिए इसको यूज किया जाता है. इतना ज्यादा डीप डाउन वी विल नॉट गो. इट इज बीइंग डेवलप्ड बाय आर्नामेंट रिसर्च एंड डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट एआरडीई. इट इज सिचुएटेड इन पुणे. नाउ लेफ्टिनेंट कर्नल अमोस गोलानोव इजरायली डिफेंस फोर्सेस, इन्होंने इसको इन्वेंट किया था, है ना. 90 डिग्री पे शूट कर सकते हो तुम लोग. लेट अस सपोज आई एम अ सोल्जर. आई एम सिटिंग हियर, आई एम स्टैंडिंग हियर, दिस इज माय राइफल. तो माय राइफल विल गो लाइक दिस एंड इट विल फायर द वेपन. समझ गए? देखा है तुम लोगों ने, वीडियोस में देखा होगा यूट्यूब पे. मैं ऐसे खड़ा हूं एंड आई कैन लाइक आई एम लाइक दिस एंड आई कैन फायर लाइक दिस. दिस इज माय हैंड एंड इट इज रोटेटेड 90 डिग्री. दिस इज द वॉल, इन मेरे से चिपकी हुई है वॉल. मैं यहां से फायर करूंगा, यहां पे मेरे हाथ में टिक रहा है, गोली यूं जाके यूं निकल जाएगी. तो दिस इज द कॉर्नर शॉट. ये त्रिकाल है, ठीक है ना. सो इंडिया में जेन टेक्नोलॉजीज ने एंट्रेंस सिक्योरिटी एक्सपो 2015 में लेके आए थे. ये भी एक चीज थी, ये शायद तुम लोगों ने सुना नहीं होगा. Can you see this? हाँ सर. गाइस देख रहे हो? यस सर. कैमरा भी माउंटेड होता है इसमें, जिससे कि मतलब दिखते पोजीशन दिखते और फिर फायर होता है. यस अनिकेत, वी कैन माउंट इट ऑन दैट टू. हाइड्रोजन कैमरा होता है सर इसमें भी मोस्टली. यस वी कैन माउंट द कैमरास आल्सो. ठीक है, तो यू कैन सी दैट व्हाट काइंड ऑफ वेपन्स यू विल बी वेरी वेरी प्राउड कि व्हाट काइंड ऑफ वेपन सिस्टम्स वी आर करंटली यूजिंग. एंड वंस यू आर जॉइनिंग द फोर्सेस यू विल बी हैंडलिंग द टॉप नॉच टेक. That we call it. Getting my point? So any invention that is being happening inside the world, anywhere in the world, first being tested by the armed forces, चाहे helicopter हो, जहाज हो, कुछ भी हो, पहले वो फौज के लिए बनाया था, उसके बाद आम जनता उसको use करती है. You can see it कि कितना ज़्यादा advanced system रहा होगा कि 90 degree पे भी गोली उड़ जाती है. Okay? अब corner shot के बारे में इतना ज़्यादा deep down नहीं जाएंगे. You should have a basic idea कि नाम था त्रिकाल, ये याद रखना. Now this is the perfect image. Aniket, as you was asking me. सर किस तरीके से होता है? Can you see it? Yes sir. This is the screen. The soldier will be able to see. This is the camera. Camera है यहाँ पे situated होता है इधर कहीं पे. तो जो होगा pin point accuracy के साथ you can just shoot the target. इस तरीके से. All right. ठीक है ना? ये SF के लिए use होगा, particularly नक्सली areas में special forces use करेंगी. Normal soldiers को भी आगे जाके दिया जाएगा. ठीक है बच्चों? तो ये कुछ आर्मी के मेन मेन जो थे हमारे वेपन सिस्टम्स हैं, जिसके बारे में अगर मैं बात करूं और डीप डाउन अगर मैं जाता हूं डिफेंस जीके में, तो ये मैंने जैसे तुम्हें बताया. कैन यू सी द स्लाइड चेंजिंग? स्लाइड चेंज हुई सबकी? यस सर. यस सर. अभी मैं अभी मैं थोड़ा सा और इसमें डीप डाउन आता हूँ. जैसे अभी हम लोग बता रहा था और कौन कौन सी गन्स यूज होती है, ये देख लो. थोड़ा सा एक मोटा मोटा एक आइडिया दे देता हूँ. 9mm की पिस्टल यूज करते हैं, ऑटोमेटिक पिस्टल है हमारे पास. 9mm कार्बाइन बच्चों यूज करते हैं. 9mm माइक्रो ओजी सब मशीन गन यूज करते हैं. हैकलर एंड कोच MP5 यू ऑलरेडी नो इट. 9mm की पैराबेलम यूज करते हैं. 105mm इंडियन फील्ड गन यूज करते हैं हम लोग. बोफोर्स है हमारे पास, गन्स हैं पर्टिकुलरली, ये आर्टिलरी गन्स भी इसमें इंक्लूड है. इंसास की राइफल है, AK सीरीज की, AK-56, AK-47, IMI टेवो TAR-21, IMI गलील स्माइल. ये जो लास्ट के तीन है ना, ये SF के द्वारा यूज किए जाते हैं. समझ गए? यस सर. दिमाग में मेज आ गई होगी कौन सी है. हां सर. ठीक है. यू गाइस माइट बी हैविंग द इमेजेस इन योर माइंड कि इफ यू हैव बीन फॉलोइंग द आर्म फोर्सेस सिंस अ क्वाइट अमाउंट ऑफ टाइम, यू नो व्हिच राइफल इज इट. इट्स अ ब्लैक वन. ओके. ठीक है. मशीन गन्स में हम लोग के पास इंसास LMG है, MAC-58 है, PK मशीन गन है. ठीक है. एंटी एयरक्राफ्ट जोन्स में आर्मी कौन सी यूज करती है? L-70 12 बैरल गन, क्वाड्रपल गन एंड टंगस्का, ये यूज करते हैं. काल गस्टा 51 मोटार एंड 81mm मोटार, ये यूज करते हैं मोटार्स के अंदर. अब टैंक्स पे देख लो. टैंक्स पे क्वेश्चन आता है, पर्टिकुलरली अगर मैं आर्मी की बात करूं तो हमारे पास जो अभी टैंक है वो है अर्जुन. ठीक है. T-90 भीष्मा मेन टैंक जो हमारा है वो है T-90 भीष्मा. ठीक है. T-72 अजय, T-55 MBD एंड विजयंत अभी डीकमीशन. अर्जुन Mark-2 इज अंडर ट्रायल. ठीक है ना. Main fleet is this T-90 Bhishma. Now, rockets and missiles that army use is Nag. Nag is what? Nag पे question आया है. Nag is what? Anti-tank missile. ठीक है? बच्चों, समझ में आया? Nag is anti-tank missile. इस पे question FCAT के paper में आ रखा है, CDS में भी आ रखा है. और इसी को अगर helicopter से launch कर दोगे तो ये बन जाएगी हेलिना. हेलीकॉप्टर लॉन्च वर्जन ऑफ नाग इज कॉल्ड हेलिना.
ये टैंक की जो सीट होती है वो कम से कम इतनी मोटी होती है, लगभग ये मान के चलो 15 से 20 सेंटीमीटर मोटी सीट होती है टैंक की, जो बॉडी की आर्मर होती है उसको भी इट कैन पेनिट्रेट, इट इज सो एफिशिएंट। ठीक है, देन वी हैव पिनाका। पिनाका व्हाट इज पिनाका? पिनाका पे क्वेश्चन आया हुआ है, मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर पिनाका है। ठीक है, स्मर्ज मल्टीपल रॉकेट लॉन्च सिस्टम है हमारे पास, ब्रह्मोस इज सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल। ठीक है, यू नो अबाउट ब्रह्मोस? ब्रह्मोस की रेंज 290 किलोमीटर मिसाइल्स पे, आई विल टेल यू अगेन, अभी मिसाइल्स पे आऊंगा तो बताऊंगा। देन वी हैव सागरिका, सौर्य, प्रहार, धनुष, धनुष इज अ गन आर्टिलरी वाला, पृथ्वी, अग्नि, निर्भय इज अ सबसोनिक क्रूज, बराक, देन आकाश सरफेस टू एयर, ठीक है, ऑस्ट्रा एयर टू एयर, K4, K5 एंड देन K100, दीज आर द रॉकेट्स एंड मिसाइल्स बीइंग यूज्ड बाय द इंडियन आर्म फोर्सेस पर्टिकुलरली आर्मी। ठीक है, ये कुछ कॉम्बैट व्हीकल्स हैं, ये रडार्स हैं हमारे पास, राजेंद्र शॉर्ट फेस, स्वाति, डीआरडीओ ने बनाया, इंद्रा, डीआरडीओ, AEW एंड CS, एयरबोन अनइवॉल्विंग एंड कंट्रोल सिस्टम, दिव्य चक्षु, रोहिणी रडार, BFSR, ठीक है, दीज आर द रडार सिस्टम्स। कॉम्बैट व्हीकल्स में कार्तिक है, ABL है आपका, टर्मोर AFV है, हाइड्रिमा है, सरद BMP-2 है, BMP-1 है, तो दीज आर द वेपन्स पर्टिकुलरली। अच्छा, आगे जो मैं तुम्हें बताने वाला हूँ ये तो हो गए तुम्हारे आर्मी के वेपन्स मेन मेन बच्चों। अब आर्मी से मूव करके हम लोग किसकी तरफ आते हैं, नेवी और एयरफोर्स, विच वन यू वॉन्ट टू सी? एयरफोर्स, एयरफोर्स, तो वी विल मूविंग ऑन टू द एयरफोर्स, इंडियन एयरफोर्स के एयरक्राफ्ट के बच्चों, एंड थोड़ा सा ड्रीप, थोड़ा सा लॉन्ग होगा, बट आई ट्राई टू कीप इट एज क्रिस्प एज पॉसिबल, सो बी फोकस्ड। एयरक्राफ्ट में सबसे पहले वी हैव डसॉल्ट राफेल, मोटा मोटा समझने की कोशिश ये करना, राफेल इज द एयरक्राफ्ट दैट इज बीइंग मेड बाय द सेम कंपनी दैट हैज मेड द मिराज 2000, दैट इज द डसॉल्ट एविएशन। ठीक है ना, हाउ मेनी राफेल्स वी आर गोइंग टू हैव बच्चों, हाउ मेनी राफेल्स वी आर गोइंग टू हैव? 36, am I correct or not? 36 sir. Yes sir, 36. We are going to have 36 Rafale, that means how many squadrons of Rafale? 2. 2 or 3? 2 na sir. So 2 squadrons, if 36 aircrafts are coming, we'll be having 3 squadrons. First squadron is based in which place, Bhavya? Hasimara is in West Bengal. अभी अम्बाला में ही है, when the, all the aircraft will be coming in, 36 के 36 aircraft, then उनको एक एक स्क्वाडन अलग अलग बेसिस पे चली जाएगी। ठीक है, हाशिमा राइज इन वेस्ट बंगाल। अब देखो एफ का एयरक्राफ्ट के बारे में थोड़ा सा ध्यान से सुन लेना, एफ का पास करके अगर एफएस भी जाओगे ना तो ये तुमको यू गाइज मस्ट बी नोइंग कि ये जान लो बच्चों कि पर्टिकुलरली इसके बिना काम नहीं चलने वाला, आपको याद होना चाहिए एयरक्राफ्ट कौन सा कहाँ से आया है, उसका क्या पर्पज है, क्या है उसका मेन मुद्दा। ठीक है, डसॉल्ट राफेल, राफेल जो है एयरक्राफ्ट RAFAL इसकी स्पेलिंग है, डसॉल्ट एविएशन बना है, इट्स अ विच एयरक्राफ्ट, इट्स अ फ्रेंच एयरक्राफ्ट, फ्रांस से हमने खरीदा है। ठीक है, अभी तुम लोगों ने देखा होगा पुलवामा जब हमने एयर स्ट्राइक करी थी तो F-16 को MiG-21 ने गिरा दिया था। MiG-21 इज अ रशियन एयरक्राफ्ट, इवन दो वी कॉल इट फ्लाइंग कॉफिन बट ऐसा है नहीं, वेरी वेरी वर्सेटाइल एंड वेरी वेरी लाइक बैटल प्रूवन मशीन, बट ऑब्सोलीट हो गया है तो उसको रिप्लेस करने के लिए वी आर मेकिंग नाउ तेजस। ठीक है, तेजस इज इंडिजिनस एयरक्राफ्ट बीइंग मेड बाय HAL, है ना, और डसॉल्ट ने बनाया राफेल को और मिराज 2000 को। आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, इंडिया क्यों चाहता है राफेल को, पर्टिकुलरली राफेल के बारे में थोड़ा सा मैंने इसमें हेडिंग डाली है, देखो ये इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। मैक्सिमम स्पीड 1390 अप्रोक्सीमेटली किलोमीटर पर आवर, रेंज इज 4000 किलोमीटर अप्रोक्सीमेटली 3800, 9500 kg का लोड कैरिंग कैपेसिटी है, मैनुफैक्चरर इज डसॉल्ट, इट्स अ डेल्टा विंग एयरक्राफ्ट, मल्टी रोल कॉम्बैट फाइटर, कैन बी यूज्ड फॉर ग्राउंड सपोर्ट, इन डेप्थ स्ट्राइक, एंटी शिप स्ट्राइक, कैपेबल ऑफ कैरिंग स्मॉल न्यूक्लियर वेपन्स भी कैरी कर सकता है, प्रिसीजन गाइडेड बॉम्ब्स, प्रिसीजन गाइडेड एयर टू एयर मिसाइल्स, 30mm गन और भी बहुत सारे वेपन्स इसमें माउंट किए जा सकते हैं, दैट इज व्हाई इट्स अ मल्टी रोल, वी कॉल इट मल्टी रोल कॉम्बैट फाइटर, इट्स लाइक अ Su-30 बट थोड़ा सा छोटा है, Su-30 इज अ बिग एयरक्राफ्ट। अच्छा, अब राफेल क्यों आया,
रीजन बता देता हूँ, हमारे पास 42 स्क्वाड्रन्स हमें चाहिए ही चाहिए। अब हमारे एयरक्राफ्ट हो गए पुराने, फाइनेंस नहीं है, स्लगेज अप्रोच है हमारी अक्वायर करने की बहुत ज्यादा, तो उसकी वजह से हमारी स्ट्रेंथ आ गई कितनी, 31 स्क्वाड्रन्स पे। और अ कंट्री लाइक इंडिया, टू फ्रंट वॉर अगर होता है तो हमारे पास जहाज होंगे ही नहीं। तो टू मेक दैट नीड, जब व्हेन पीएम मोदी वाज रिसेंटली बिकेम द प्राइम मिनिस्टर, ही वेंट टू फ्रांस, जब एमएमआरसीए की डील हो रही थी तो 126 रफेल आने थे, वहां पे पॉसिबल ही नहीं था, वो डील दसियों साल से लटकी हुई थी। तो व्हाट वी डिड, हमने 36 रफेल जो कर लिए अक्वायर कर लिए। उन्होंने बोला कि हमें फ्लाई अवे कंडीशन में दे दो, हमें नहीं चाहिए ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी। उसमें पुरानी डील में क्या था कि कुछ एयरक्राफ्ट हम लोग 18-20 हमें दे देना, बाकी हम लोग एचएएल बनाता रहेगा। और एचएएल कैसे बनाएगा, इट्स अ वेरी वेरी स्लो प्रोसेस, 10-12 एयरक्राफ्ट साल में बनाएंगे वो लोग केवल। उन्होंने बोला कि हमें कुछ नहीं चाहिए, हमें नहीं चाहिए टीओटी, यू जस्ट गिव अस द एयरक्राफ्ट, यू जस्ट मेड देम एंड जस्ट सेंड इट टू अस, ठीक है। एंड आई थिंक हर 2 महीने पे 3-4 एयरक्राफ्ट आ जाते हैं। नॉट इट गाइस, तो 36 रफेल वी विल बी हैविंग इन फ्लाई अवे कंडीशन, फ्रांस इज सपोर्टिंग अस। नाउ आगे चलते हैं रफेल के बारे में, सबको पता लग गया, कोई डाउट किसी को बताओ, एनी वन ऑफ यू हैव एनी डाउट बच्चों रफेल के बारे में, ठीक है। अंबाला हरियाणा और हसीमारा बंगाल, ये दो जगह इसकी स्क्वाड्रन होगी, ठीक है। अभी प्रेजेंटली दे आर इन अंबाला। नाउ रफेल डील केस हुआ था, उसके बारे में वी विल नॉट गो इनटू वेरी मच डीप डिटेल्स की जरूरत नहीं है, हमारे एग्जाम स्पेसिफिक हम लोग पढ़ रहे हैं। इट इज अ, अब थोड़ा सा फीचर देख लो, इट्स अ 4++ जनरेशन, पर्टिकुलरली वी कॉल इट 4.5 जनरेशन एयरक्राफ्ट, इट्स नॉट अ फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट। व्हाट इज द मेन थिंग इन अ फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट, फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट इज अ स्टेल्थ। व्हाट इज अ स्टेल्थ टेक्नोलॉजी, सीक्रेट और अनडिटेक्टेड, रडार कांट डिटेक्ट, स्टेल्थ में रडार डिटेक्ट नहीं कर सकते एयरक्राफ्ट को। स्पेलिंग इज बिट इनकरेक्ट या नाउ करेक्ट, स्टेल्थ में रडार कैन नॉट डिटेक्ट स्टेल्थ एयरक्राफ्ट, ठीक है। इसमें इंटीग्रेटेड डिफेंसिव एड सिस्टम है, स्पेक्ट्रा है इसके अंदर, जो कि मिसाइल और ग्राउंड थ्रेट से उसको प्रोटेक्ट करता है ना। ये तो छोटा जहाज है बहुत ज्यादा, तो एयर टू एयर रिफ्यूलिंग भी कर लेता है और उसकी वजह से डिटेक्ट भी नहीं हो पाता। इसको डिटेक्ट करना इज वेरी वेरी टफ। फ्लाइट कंट्रोल सिस्टम जो है बहुत ज्यादा रिलायबल है, चांसेस ऑफ क्रैश आर वेरी वेरी कम। इट यूजेस द होटास टेक्नोलॉजी, होटास इज पर्टिकुलरली हैंड्स ऑन थ्रॉटल एंड द स्टिक। इफ यू आस्क अ पायलट ही विल टेल यू हिज वन हैंड इज ऑन द थ्रॉटल, थ्रॉटल वी यूज टू मूव द रडर्स इधर या उधर, और स्टिक जो होती है पर्टिकुलरली उससे आपका क्या होता है, एक्सेलरेशन और डी एक्सेलरेशन होता है, ठीक है। तो थ्रॉटल है होटास, इसको भी पर्टिकुलरली कॉल इट इन एयरफोर्स टर्मिनोलॉजी। जब आप फ्लाइंग के एस्पिरेंट हो तो आपको ये सारी टर्म्स पता होना चाहिए। यू जस्ट सर्च अबाउट, सर्च अ बिट मोर अबाउट इट, इफ यू नीड एनी फर्दर इनपुट यू कैन जस्ट कनेक्ट बैक टू मी, ठीक है बच्चों। तो ये बेसिकली कुछ विजुअल्स हैं जो एयरक्राफ्ट को लेके हैं, वी विल बी स्किपिंग इन। अब राफेल और तेजस में डिफरेंस क्या है, तेजस इज, इस पे देखो पेपर में क्वेश्चन क्या आया था एक बार एफकेट में, ये व्हाट इज एलसीए, व्हाट इज द अदर नेम ऑफ एलसीए, एलसीए का अदर नेम क्या है, तेजस, एंड व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ एलसीए, लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट मेड बाय एचएएल, जो हमारा खुद का तेजस है, ठीक है। 13,500 केजी का मैक्सिमम वेट है इसका, और इसका 24,500 केजी का। व्हाट इज द टाइप, इट इज मीडियम मल्टी रोल कॉम्बैट एयरक्राफ्ट, एमएमआरसीए, इट इज कॉल्ड लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट, ठीक है। इट इज वेरी स्मॉलर एयरक्राफ्ट पर्टिकुलरली, ये इंडिजिनस है। मैक्सिमम स्पीड इसकी 1.8 मैक, इसकी भी 1.8, स्पीड दोनों की बराबर है। असॉल्ट रफेल की रेंज है 3700 किलोमीटर और जबकि तेजस की रेंज है कितनी, 850 किलोमीटर, क्योंकि छोटा एयरक्राफ्ट है। बाय यूजिंग द ड्रॉप टैंक्स वी कैन इंक्रीज द रेंज टू अ सर्टेन एक्सटेंट। अच्छा, कॉम्बैट रेडियस इसकी है 1852 किलोमीटर, इसकी 500 किलोमीटर, क्योंकि इट्स अ स्मॉलर एयरक्राफ्ट। सरफेस सीलिंग 15 किलोमीटर तक जा सकता है, ये 16 किलोमीटर हाइट तक जा सकता है। हार्ड पॉइंट इसमें 14 है और इसमें हार्ड पॉइंट्स केवल 8 है, बिकॉज इट्स अ लाइटर एयरक्राफ्ट, है ना। तो राफेल इज बेटर ऑब्वियसली, देयर इज नो कंपैरिजन, बट वी जस्ट पुट इट सो दैट यू गाइस कैन करेक्ट इट। अच्छा, अब कंक्लूजन देख लेते हैं। कुछ ग्लॉसरी में कुछ मैंने पॉइंट्स डाले बच्चों, एएमसीए क्या, फुल फॉर्म क्या होता है, एएमसीए अगर आ जाएगा तो एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट इसको बोलते हैं। इट इज अंडर डेवलपमेंट है, अभी 5-7 साल मान लो कुछ नहीं होगा, थोड़ी सी न्यूज आएगी 5-7 साल के बाद। FGFA is also under development. इस पे बहुत सारा $20 billion का बजट इस पे लगाया था। It is a fifth generation fighter aircraft, FGFA. Sukhoi 250 जिसको बोलते हैं ना, it is FGFA. But India का अभी रशिया में ही डेवलपमेंट चल रहा है, वहां से फिर बाद में हमारे यहाँ पे आएगा, ठीक है। This is also fifth generation fighter. Surface ceiling
सरफेस सीलिंग ऑफ एन एयरक्राफ्ट जितनी मैक्सिमम हाइट तक या एल्टीट्यूड वी कॉल इट इन टर्म्स ऑफ एविएशन लैंग्वेज कोई एयरक्राफ्ट फ्लाई कर सकता है, कितनी ऊंचाई तक कितनी हाइट तक वो जा सकता है वो उसकी सरफेस सीलिंग कहलाती है। हार्ड पॉइंट्स क्या होते हैं बच्चों? एयरक्राफ्ट के एयर फ्रेम में या एरो स्ट्रक्चर जो उसका होता है, उसके विंग्स के नीचे, उसकी फ्यूजलाज के नीचे जितने ज्यादा पॉइंट्स पे वेपन्स को माउंट कर सकते हो। और क्या क्रैशेस हुए इंडक्शन से लेके अब तक, इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल आई विल पुट अप द नोट्स गाइस आफ्टर द क्लास, ठीक है ना, वो आप देख लेना। जस्ट टू गिव यू एन ओवरव्यू, डिजाइन के बारे में थोड़ा सा बात करूंगा। इट्स अ डेल्टा विंग डिजाइन, पर्टिकुलरली डेल्टा विंग डिजाइन ये होता है, यहाँ पे विंग्स जो होते हैं डेल्टा की तरह होते हैं, ये मेन बॉडी है एयरक्राफ्ट की, और यहाँ पे इसका इंजन लगा दिया है, पर्टिकुलरली यहाँ से ये फ्लाई कर रहा है, ठीक है, यहाँ पे एक ये होता है इस तरीके से कुछ होता है, ठीक है, दिस इज कॉल्ड अ डेल्टा विंग डिजाइन। इट्स लाइक अ डेल्टा, ट्राइंगुलर डेल्टा बन रहा है ना, डेल्टा बन रहा है एक यहाँ से, कैन यू सी इट? So it is like that. It has a range of 1200 km approximately, flying at Mach 2. Anything that is flying than the speed of sound, वो होती है Mach speed उसकी, ठीक है। 2019 में जब हम लोगों ने एयर, जब हमारी वो हुई थी ना एयर स्ट्राइक, तो हमने MiG-21 को यूज किया था। विंग कमांडर अभिनंदन वर्तमान, यू नो अबाउट इट, सबको पता होगा इंसिडेंट के बारे में क्या हुआ था बच्चों? Yes, sir. ठीक है, उसने उस एयरक्राफ्ट ने F-16 को शूट डाउन किया था। F-16 को बोल जाता है फाइटिंग फाल्कन, ये फोर्थ जनरेशन का एयरक्राफ्ट है, जबकि ये थर्ड जनरेशन का था, वो मल्टी रोल है, ये केवल फाइटर है, उसकी रेंज उससे तीन गुनी ज्यादा है लगभग, ठीक है। और AIM साइड वाइंडर और AMR रैम यूज करता है, स्पीड उसकी भी ज्यादा थी और उसकी रेंज भी जो है कॉम्बैट रेडियस भी उसकी ज्यादा थी, उस एयरक्राफ्ट को इसने शूट डाउन किया था। अब जो वर्जन अभी करंटली हमारी एयरफोर्स के पास है वो है MiG-21 बाइसन, एवियोनिक्स को अपग्रेड कर दिया है, इंजन को अपग्रेड कर दिया गया है, ठीक है, और रेंज थोड़ी सी बढ़ गई है उसकी, बट वी आर नाउ ऑल्सो फेसिंग आउट द बाइसन वर्जन। LCA तेजस के बारे में आते हैं बच्चों, इस पे क्वेश्चन आ रखा है एग्जाम में, LCA HAL ने बनाया है लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट, वी कॉल इट तेजस, डेवलप्ड बाय एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी एंड द हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, ठीक है। ये हमारा पहला ऐसा प्रोजेक्ट है जो कि फुल फ्लेज तरीके से सक्सेसफुल हुआ है, इसके पहले HAL ने एक एयरक्राफ्ट बनाया था HAL अजीत, यू नो अबाउट इट, जो कि सर्विस में भी था थोड़े दिन के लिए, बट वो उतना ज्यादा नहीं था जितना LCA इज फेमस, ठीक है ना। इट्स दिस एयरक्राफ्ट इज पर्टिकुलरली फॉर लाइट स्ट्राइक्स में यूज होगा, अटैक मिशंस में, रिकॉग्नाइजेशन रूल में। इसमें टेक्नोलॉजी क्या यूज होती है? फ्लाई बाय वायर टेक्नोलॉजी है, इसमें मैनुअल कंट्रोल्स नहीं है, फ्लाई बाय वायर है, कंप्यूटर कंट्रोल्ड है सारा कुछ। डिजाइन डेवलप्ड एंड मैनुफेक्चर्ड इन इंडिया, ग्लास कॉकपिट, सेटेलाइट नेविगेशन सब कुछ इसमें मौजूद है, एयर टू एयर मिसाइल फायर कर सकता है, बॉम्ब गिरा सकता है, BVR मिसाइल्स को कर सकता है ना, और एयर टू एयर रिफ्यूलिंग की कैपेबिलिटी भी इसमें है। अभी वी ऑल्सो हैव द नेवी वर्जन ऑफ LCA, नेवल LCA वी कॉल इट। दीज आर द टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस ऑफ द एयरक्राफ्ट, 13.5 टन्स वेट, पेलोड इज 5.3 टन्स, स्पीड 1.8 मैक, 300 किलोमीटर की कॉम्बैट रेडियस है, 1.5 किलोमीटर का रनवे चाहिए इसको, और सर्विस सीलिंग 16 किलोमीटर की हाइट तक ये जा सकता है एयरक्राफ्ट। तेजस मैक 2 बच्चों ऑल्सो कमिंग, ये फिफ्थ जनरेशन होगा, दिस इज अंडर डेवलपमेंट, और ये मिराज और जैगुआर और MiG-29 को रिप्लेस करेगा। इसमें क्या होगा, द इंजन दैट वी यूज इज इन एयरफोर्स पर्टिकुलरली SSB, वन ऑफ माई फ्रेंड वॉज बींग आस्क्ड विच इज द इंजन, इट इज GE-404 दैट इज बींग यूज बाई तेजस, GE जनरल इलेक्ट्रिक, इट इज एरो इंजन कंपनी ऑफ USA, ठीक है, और जो मैक 2 आएगा उसमें GE-404 की जगह 414 IN-S6 ये वाला इंजन यूज होगा, जिसका थ्रस्ट ज्यादा है थोड़ा सा, है ना, और नेवी वाला पर्टिकुलरली एयरक्राफ्ट भी इसी को यूज कर रहा है। अब तेजस जो है, एक आया था क्वेश्चन हमारा एग्जाम में कि कौन सी स्क्वाड्रन में तेजस को वो किया गया है, फ्लाइंग डैगर्स नंबर 45 स्क्वाड्रन ऑफ इंडियन एयरफोर्स, दिस इज द फर्स्ट स्क्वाड्रन जिसमें कि तेजस आया है, यू नो अबाउट इट बच्चों? सबको पता है कि नहीं पता, ठीक है, 45 स्क्वाड्रन फ्लाइंग डैगर्स तेजस की पहली स्क्वाड्रन है, इट इज इन सुलूर, सुलूर एयरफोर्स स्टेशन, सुलूर इज इन तमिलनाडु, इट कम्स अंडर सदर्न एयर कमांड, बेस्ड इन तिरुवनंतपुरम, वेर इज द हेडक्वार्टर ऑफ सदर्न एयर कमांड, इट इज इन तिरुवनंतपुरम। अगर कमांड्स पे क्वेश्चन आएगा तो कमांड्स पे भी क्वेश्चन आपको याद होना चाहिए,
ये पर्टिकुलरली MiG-21 और MiG-27 का क्या है, ऑल्टरनेटिव है. हमारे पास 83 का ऑर्डर है, 83 तेजस जाएंगे MAC-1A कॉन्फ़िगरेशन में और 10 इसमें ट्रेनर जाएंगे. 73+10 का ऑर्डर दिया है एयरफोर्स ने पर्टिकुलरली. ठीक है, अब इसको चाइना के JF-17 से कंपेयर करने का कोई मतलब ही नहीं बनता. चाइनीज एयरक्राफ्ट आर टोटली सेफ. ठीक है, उनसे कंपेयर आप करोगे, वो बोलते कुछ है होता कुछ है, तो उससे कंपेयर हम कर ही नहीं सकते. इट्स आर ओन थिंग. वी नो हाउ टू टेक केयर. दीज आर सम टेक्निकल स्पेक्स बच्चों इन द नोट्स, जो उसके कुछ माइलस्टोन्स हैं, किस तरीके से क्या चीजें हो रही हैं. JF-17 थंडर के साथ इसको कंपेयर करके बताया गया है, वो सारी चीजें हैं. आगे अगर बढ़ू मैं तो मिराज 2000 के बारे में थोड़ा सा जानकारी दूंगा. पुलवामा अटैक में जो बॉम्ब्स गिराए थे, पुलवामा अटैक में जो एयर स्ट्राइक हमने करी थी, वो कौन से जहाज से करी थी बताओ? विच वॉज द एयरक्राफ्ट? मिराज 2000 मेड बाय डसॉल्ट एविएशन. कहां का ओरिजिन है इसका? फ्रेंच. इट्स अ फ्रेंच एयरक्राफ्ट. ठीक है, वेरी वेरी गुड, वेरी वेरी वर्सेटाइल एंड बैटल प्रूवन मशीन एंड वेरी वेरी लाइक एयरवर्दी मशीन है. इसके एक्सीडेंट्स उतने ज्यादा नहीं होते जितने कि मिक्स के होते हैं. इट्स वेरी वेरी एफिशिएंट एयरक्राफ्ट. पर्टिकुलरली डसॉल्ट एविएशन ने बनाया है 1970s में. मिराज 3 को रिप्लेस इसको इसने किया था और हमारे पास लगभग 50 के आसपास हैं. इसका हिंदी नेम है वज्रा. बच्चों हिंदी नेम भी आ जाता है एयरक्राफ्ट का, इट्स ऑल्सो कॉल्ड एज वज्र. ठीक है, इट्स ऑल्सो कॉल्ड एज वज्रा. इट्स अ फोर्थ जनरेशन मल्टी रोल फाइटर एयरक्राफ्ट. एयर टू एयर स्ट्राइक्स कर सकता है, ग्राउंड ट्रूप्स को सपोर्ट कर सकता है, इंटरसेप्टर का रोल भी ये प्ले कर सकता है. दिस इज द मिराज ड्रॉपिंग फ्यू बॉम्ब्स. ठीक है, ऑल राइट. मैक 2.3 इज द हाइएस्ट स्पीड. सर्विस सीलिंग इज 17 किलोमीटर की हाइट तक इट कैन गो और 60,000 फीट पर मिनट इज द ड्रॉप रेट. ऑल नाइट वेदर कंडीशन, नाइट ऑप्स भी कर सकता है. फ्लाई बाय वायर कंट्रोल सिस्टम है. डेल्टा विंग इसका डिजाइन है और लॉन्ग टाइम तक एयरबोर्न रह सकता है क्योंकि एयर टू एयर रिफ्यूलिंग है. व्हाट इज दिस, कैन यू सी दिस? इट इज वन पायलट और टू पायलट. टू पायलट एयरक्राफ्ट इज कॉल्ड ट्रेनर. दिस इज द एयर टू एयर रिफ्यूलिंग प्रोब. यहां से रिफ्यूलिंग हो जाती है हवा से हवा में. ठीक है ना? अच्छा, नंबर 7 स्क्वाड्रन दैट वी कॉल इट बैटल एक्सिस हैज द मिराज 2000 इन इंडिया. इट इज बेस्ड इन ग्वालियर. ग्वालियर एयर बेस में है पूरा का पूरा. मिराज के 3 स्क्वाड्रन है हमारे पास. ठीक है, सिचुएटेड इन ग्वालियर मध्य प्रदेश. ठीक है, कारगिल वॉर में सबसे ज्यादा यूज हुआ था MiG-21, MiG-23, MiG-27 के साथ. ठीक है, इसके साथ साथ इसमें और भी बहुत सारी ऐसी ऐसी चीजें हैं जो इसको एक वर्सेटाइल एयरक्राफ्ट बनाते हैं. पर्टिकुलरली यू कैन सी इट, इट्स बीइंग रिफ्यूल्ड इन द एयर. ये प्रोब में जाता है, इट गेट्स स्टक and suck in the fuel and then aircraft is ready to fly again for the longer time. बहुत सारे इसकी जो legacy aircraft को बहुत सारा countries ने adopt किया हुआ है. particularly इस aircraft को मिस्र ने लिया हुआ है आपका, है ना? मिस्र के साथ साथ UAE है, पेरू है, ग्रीस है, ताइवान, ब्राजील, हर जगह पे है क्योंकि एक बहुत ज्यादा proven aircraft है. इसके बाद आता है आपका Su-30MKI. ये क्या है? रशियन एयरक्राफ्ट है. Sukhoi Su-30MKI इट्स रशियन एयरक्राफ्ट. अब ये इतना ज्यादा कॉम्प्लेक्स है, इसको बहुत ज्यादा ट्रेंड पायलट्स उड़ाते हैं एयरफोर्स के. ठीक है ना? रशियन कंपनी Sukhoi Aviation को आपने बनाया है. फोर्थ जनरेशन मल्टी रोल एयर सुपीरियरिटी फाइटर है. ठीक है ना? सरफेस टू सरफेस, सरफेस टू एयर, एयर टू एयर मिशंस के लिए इट इज परफेक्टली कैपेबल गाइस. और अंडर ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी 2002 में जो हुआ था, Su-30MKI को HAL के नासिक के प्लांट में बनाया जाता है. इट इज बीइंग मेड इन नासिक, महाराष्ट्र. गाइस डू यू नो अबाउट इट? यस सर. बच्चों ओजर करके जगह है सर यहाँ पे, तो यहीं पे बनते सर मोस्टली. Su-30 बनता है वहाँ पे. बॉडी येलो कलर की बॉडी भी तुमने टेस्ट होते हुए देखी है सर? मतलब होते रहते सर वहाँ पे बट टेस्ट भी होता सर Sukhoi का सर. एकदम ब्लास्ट जैसा आवाज आया था सर, हमें लगा कि क्या हो गया सर. हम कॉलेज क्रैश हुआ था. हाँ सर वही एकदम मतलब ब्लास्ट जैसा आवाज आया था सर. हम कॉलेज में ही थे तब की बात है सर. हाँ तो वो टेस्ट पायलट से वहां से जब एयरक्राफ्ट मशीन फैक्ट्री से बन के निकलता है तो उसको टेस्ट करते हैं ना. तो वो एयरक्राफ्ट एक अभी रिसेंटली एक एयरक्राफ्ट टेस्ट हुआ था थोड़े समय पहले की बात है. वो टेस्टिंग के दौरान ही पहली फ्लाइट में ही गिर गया. मशीन एनीथिंग कैन हैपन विद अ मशीन गाइस. नो मैटर 200 करोड़ का है, 400 करोड़ का है, मशीन है, कभी भी धोखा दे सकते हैं, कुछ भी हो सकता है. इट कैन हैपन. ऑलराइट,
2002 में हम लोगों ने क्या किया था, पर्टिकुलरली पहले सू 30 का MK वेरिएंट आता था, MKI जो था वो HL वाला है जो इंडिया में बनता है, 2004 में इंडक्ट हो गए थे, ठीक है। MKI जो है उसका मॉडर्नी जिरोवानी कॉमर्स की इंडस की, इसका मतलब मॉडर्नाइज कॉमर्शियल एंड इंडियन, MKI ये रशियन वर्ड्स है, ठीक है, ऐसे इसको यूज किया। HL ने अब तक 202 बना दिए हैं, सो कोई 30 टोटल 240 का ऑर्डर था, 202 बना दिए हैं, है ना। रशियन से लाइसेंस लेके हमने अब तक सबसे ज्यादा सू 30 बनाए हैं। मैक 2 इज द हाईएस्ट स्पीड, 3000 किलोमीटर की रेंज है, 1300 किलोमीटर की कॉम्बैट रेडियस में जा जोड़ सकता है, 17 किलोमीटर की हाइट तक जा सकता है, हार्ड पॉइंट्स आर 12। इट इज द एयरक्राफ्ट इन इंडियन एयरफोर्स के आर्सेनल में जिसमें बहुत ज्यादा हार्ड पॉइंट्स है। इट कैन ऑल्सो कैरी ब्रह्मोस, आई हैव सीन पर्टिकुलरली एन एयरक्राफ्ट कैरिंग ब्रह्मोस ड्यूरिंग 2015 एयरफोर्स डे परेड, उसके नीचे ब्रह्मोस लगी हुई थी। ब्रह्मोस इज अ सुपरसोनिक क्रूज, जब मिसाइल बताऊंगा तो बताऊंगा, सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल, ठीक है बच्चों। ऑलराइट, नाउ आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, सू 30 से आगे बढ़ते हैं, इससे रशियन एयरक्राफ्ट सू 30 और राफेल में देखो कंपैरिजन करके बताए। राफेल थोड़ा सा छोटा है, ये थोड़ा बड़ा जहाज है, दोनों में दो दो पायलट्स की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। एम्प्टी वेट और ये क्या है, मैक्सिमम टेक ऑफ वेट कितना होता है, थ्रस्ट कितना है, इंजन कौन से है। सू 30 में AL-31FP टर्बो उसमें यूज करते हैं और इसमें स्नैकमा के M88 इंजन हम यूज करते हैं, ठीक है। सर्विस सीलिंग अप्रोक्सीमेटली इसकी 57,000 है, उसकी 50,000 है। आर्नामेंट में इसमें भी 30mm की गन है, उसमें भी 30mm की ऑटो कैनन यूज होती है, ठीक है। सो टॉप स्पीड ऑफ सुखोई 2120 किलोमीटर और राफेल की थोड़ी सी ज्यादा है ना, राफेल का 3700 का रेंज है और सुखोई का रेंज है 3000। राफेल इज 15 मीटर लॉन्ग एंड सुखोई इज 22 मीटर लॉन्ग और सब सुखोई की हाइट इज ऑल्सो थोड़ी सी ज्यादा, ठीक है बच्चों। तो दीज आर द टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस एंड कन्वर्जेंस पर्टिकुलरली। दोनों एयरक्राफ्ट्स आर बेस्ट एट देयर प्लेस, यू कैन नॉट कंपेयर इट, है ना। राफेल छोटा है तो रडार में डिटेक्ट नहीं होता और मोर स्टेल्दी है सू 30 के मुकाबले, तो यहाँ पे राफेल जीत जाता है क्योंकि टेक्नोलॉजी उसकी अलग है। अच्छा, द सुखोई के अंदर हमने स्पाइस 2000 बॉम्ब्स, दीज आर द लेजर गाइडेड बॉम्ब दैट वी यूज इट, है ना। मिराज पे भी हमने स्पाइस 2000 बॉम्ब लगाया था, है ना। और जैसे मोहम्मद बालाकोट का जब स्ट्राइक हुआ था ना, तो हम लोगों ने स्पाइस 2000 बॉम्ब ही गिराए थे वहां पे, ठीक है। यू माइट हैव हर्ड अबाउट इट। अभी क्या है, एडिशनल सू 30 हम लोग अक्वायर कर रहे हैं क्योंकि एयरक्राफ्ट इज वेरी वेरी वर्सेटाइल, वेरी वेरी गुड, है ना। तो दीज वर द फ्यू फाइटर्स। अपार्ट फ्रॉम दैट यू हैव जगुआर्स, वी हैव MiG-27s, सब फेज आउट हो गए, MiG-23 भी था, जगुआर बचा, MiG-29 बचा। DPSA इसको बोलते हैं, जगुआर इज डीप प्रिंटेशन स्ट्राइक एयरक्राफ्ट, मैरीटाइम रिकॉग्नाइजेंस रूल में भी यूज होता है। MiG-29 इज ऑल्सो ए फाइटर एयरक्राफ्ट। अब आते हैं हेलीकॉप्टर्स की तरफ बच्चों, जो लेटेस्ट हेलीकॉप्टर्स है, मेनली जो न्यूज आती है वो लेटेस्ट उस पर आती है। चिनूक इसको बनाया है बोइंग ने, ये यूएस की कंपनी है, कंट्री ऑफ ओरिजिन यूएस, चिनूक CH-47। ये क्या है, ट्रांसपोर्ट हेलीकॉप्टर है जिसके ना टेंडम रोटर्स होते हैं, जैसे यहाँ पे एक रोटर है, ये एयरक्राफ्ट की बॉडी है, यहाँ पे दूसरा रोटर है। सबने देखा है ना ये वाला जहाज, यस सर। ये मान लो, ये ड्रॉ करके बता दे रहा हूँ, ये इसके विंग्स है, ये एक रोटर, ये दूसरा रोटर, इस तरीके से, दिस इज चिनूक CH-47, ठीक है। हमारे पास कितने चिनूक है, 15, ठीक है, ये 15 चिनूक्स। ये क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में, इस पे थोड़ा सा ध्यान देंगे हम लोग। इसके अलावा हमारे पास Mi-17 है, मीडियम लिफ्ट हेलीकॉप्टर्स, Mi-26 है जो कि अभी फेज आउट कर दिया, Mi-35 अटैक्स है, एंड यूएस से हमने 15 चिनूक CH-47 खरीदा है और 22 अपाचे AS-64 अपाचे, अपाचे इज अटैक हेलीकॉप्टर, ठीक है। चिनूक के बारे में बात करते हैं, चिनूक एक विंड का नाम होता है, एक मतलब हवा का नाम होता है पर्टिकुलरली। इसको बोइंग ने बनाया है, इन 1962 में पहली फ्लाइट इसकी हुई थी, वियतनाम वार में बहुत यूज हुआ है, अफगानिस्तान ईरान में भी यूज हो रखा है और मोस्ट एडवांस हैवी लिफ्ट हेलीकॉप्टर की कैटेगरी में आता है, ठीक है ना। अब अगर बात करते हैं थोड़ा सा इमेज दिखता है एक्चुअली में, भाई देखो ऐसा दिखता है चिनूक, कैन यू सी इट गाइस, यस सर, दिस इज चिनूक। अच्छा, अब बहुत पुराना था, उसका मेंटेनेंस इतना ज्यादा हैवी होता था कि इंजीनियर्स की
को बहुत दिक्कत होती थी और उसको मेंटेन करना वाज वेरी कॉस्टली। तो ये जो हमने ये जो पहला था MI-26 हमारे पास आई थिंक तीन ही थे, अभी सब ऐसे ही हो गए ऑब्सोलीट हो गए, उसकी जगह हमने क्या किया इसको कर दिया क्योंकि सारी चीजें तो सेम है, ठीक है। तो MI-26 इज नाउ फेज्ड आउट। अच्छा, मोर देन 1100 चिनूक मैन्युफैक्चर कर दिए गए 19 कंट्रीज में इसको यूज किया जाता है और 9 नॉन नाटो कंट्री भी इसको यूज करते हैं। अच्छा, चंडीगढ़ एयरफोर्स स्टेशन एज वेल एज मोहनवाड़ी इन नॉर्थ ईस्ट, चंडीगढ़ में बेस्ड है चिनूक पर्टिकुलरली और नॉर्थ ईस्ट में मोहनवाड़ी में बेस्ड है, ठीक है ना। और हमारे पायलट्स की ट्रेनिंग यूएस में हुई थी इसके लिए। अच्छा, अब अपाचे AS-64E लॉन्गबो इसको बोलते हैं, अपाचे इज एन अटैक हेलीकॉप्टर। Can you see it? This is an Indian version. देखो हमारा ट्राइकलर का वो दिख रहा है, एम्बलम दिख रहा है एयरफोर्स का। It's an Indian एयरफोर्स का ये जहाज। अब इसको चूज क्यों किया गया, इसके पीछे मैं तुम्हें कारण बताता हूँ। हमारे पास Mi-35 थे और Mi-25 थे, पर्टिकुलरली वो रशियन है, बहुत पुराने हो चुके हैं। चिनूक इज द स्टेट ऑफ द आर्ट, सॉरी अपाचे इज द स्टेट ऑफ द आर्ट हेलीकॉप्टर जो कि है। एक तो इसका साइज छोटा है और एक साथ 18-20 टारगेट्स को लॉक कर सकता है, ओवर कर सकता है, प्रिसाइजली टारगेट कर सकता है ना। मैन साइज के मतलब छोटे छोटे टारगेट को भी वो हिट कर सकता है, इसकी गन इतनी ज्यादा एफिशिएंट और पावरफुल है। फर्स्ट गल्फ वॉर में पहले यूज किया गया था, ठीक है, और वर्सेटाइल है बहुत ज्यादा। अभी आर्मी के लिए भी वी आर ऑल्सो अक्वायरिंग सम अपाचेस। अब इसके बारे में एक चीज बता दूं, टाटा ने मेड इन इंडिया फ्यूजलाज बना रहा है, टाटा के साथ बोइंग ने कलब किया, टाटा बोइंग एयरोस्पेस लिमिटेड। ये जो फ्यूजलाज होता है ना, जो मेन बॉडी होती है एयरक्राफ्ट की, कैन यू सी इट गाइस, ये जो मेन बॉडी होती है ना एयरक्राफ्ट की, ये यहीं पे बनती है बैंगलोर के अंदर। ये इन्होंने जॉइंट वेंचर बना दिया टाटा के साथ मिलकर, एरो स्ट्रक्चर्स का, चिनूक का भी बनता है और बोइंग का भी बनता है, ठीक है ना। इन्होंने क्या किया, अपाचे का फ्यूजलाज बनाना इंडिया में चालू कर दिया। इंडिया में बनाते थे, फिर उसको यूएस भेजते थे, वहां से एयरक्राफ्ट बनता था, फिर वहां से वो आता था हमारे यहाँ पे इस तरीके से। अब इसमें क्या क्या मशीन है, वो वेपन्स यूज होते हैं इसमें, FIR-92 स्टिंगर मिसाइल यूज होती है बच्चों, सोवियत अफगान वॉर में इट वॉज वेरी वेरी डेडली, ठीक है। इसके साथ साथ ये देखो, ये वाली, कैन यू सी इट, यस सर, दिस वन AGM Hellfire, Hellfire is very very famous, air to surface, surface to surface है, Hellfire सबने सुना होगा कितना famous missile है, ये इससे launch की जा सकती है अपाचे से, ठीक है। अब ये देखो, ये Hellfire launch कर रहा है, this is being launched by an Apache particularly। Conclusion है, stealthy है, agile है बहुत ज़्यादा, 70mm के rockets इसमें launch करे जा सकते हैं, बहुत ज़्यादा है, 2 pilots की requirement है, but it's a battle proven machine, it's a very very versatile aircraft। तो दिस वाज ऑल अबाउट द IAF का एयरक्राफ्ट बच्चों, ठीक है। पर्टिकुलरली IAF के एयरक्राफ्ट के बारे में ये था जो नए एक्विजिशंस हुए। अभी मैं मूव करूंगा थोड़ा सा तुम्हारा वापस और एयरक्राफ्ट की तरफ, थोड़ा सा ध्यान देते हैं, जस्ट गिव मी अ मोमेंट। ये जो मैंने अभी बताया तुम्हें जो मिस हो गया है वो बता रहा हूं, ठीक है। यहाँ पे क्या ऐड हुआ, CH-47 है, चिनूक ऐड हुआ कि नहीं हुआ, और अपाचे AS-64 ही अपाचे ऐड हुआ, ठीक है। ये दो हेलीकॉप्टर यहाँ पे ऐड हो गए, दिस नोट्स आर अ बिट ओल्ड। ट्रांसपोर्ट में C-130J सुपर हरकुलिस हमारे पास है, C-130 को बनाया है लॉकहीड मार्टिन ने, C-17 ग्लोब मास्टर इसको बोइंग ने बनाया, ग्लोब मास्टर थ्री वी कॉल इट, C-17 ग्लोब मास्टर थी। IL-76 इज अ ट्रांसपोर्ट, ये रशियन है, जो IL और AN सीरीज है सारे रशियन है, Antonov-32, AN-32 सब को जिसको बोलते हैं, ठीक है। और IL-76 का हिंदी नाम क्या है, गजराज, और इसका नाम क्या है, सतलुज, ठीक है। एवरो है HS-748 एंड देन डोनियर DO-228, दीज आर द ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट ऑफ इंडियन एयरफोर्स। हेलीकॉप्टर में आपको बताइए Mi-35, Mi-25 अटैक्स हैं, Mi-26, Mi-17, V-5, चेतक चीता और CH-47, AS-64E। फाइटर्स में अभी सुखोई बताया मैंने, मिराज बताया, MiG-29 इज देयर, MiG-27, MiG-21 और बाइसन और आपका जगुआर। तो बच्चों ये थे तुम्हारे फाइटर एयरक्राफ्ट के बारे में, यहाँ तक किसी को कोई डाउट है तो यू कैन आस्क मी, एनी वन ऑफ यू हैव एनी डाउट्स बच्चों टिल नाउ, कोई सा भी लाइक एनी सिली डाउट्स दैट माइट बी क्रीपिंग इन योर माइंड यू कैन आस्क मी, नो डाउट सर,
ठीक है आगे चले थोड़ा सा. यस सर. ऑलराइट नेवी के शिप्स पे आ जाते हैं थोड़ा सा. विल बी नाउ सीइंग द नेवी का शिप्स मेन मेन थोड़ा सा बता देता हूँ. हाईलाइटेड INS विक्रमादित्य द एयरक्राफ्ट करियर. ठीक है इस पे क्वेश्चन आया हुआ है एयरक्राफ्ट करियर के ऊपर. पर्टिकुलरली अगर मैं बात करता हूँ तो इस पे एक जो क्वेश्चन आया था व्हाट इज द नेम ऑफ दिस रशियन नेम. रशियन नेम ऑफ दिस एयरक्राफ्ट के एग्जाम में ये क्वेश्चन डिट्टो आया था कि क्या नाम है. एडमिरल गोर्स्कोव इसका रशियन नाम है. जब रशिया में सर्व करता था तो इसका एडमिरल गोर्स्कोव नाम हुआ करता था. ठीक है हमारा इतना बड़ा नेवी है. दिस इज आर सराउंडिंग एरिया. नीचे का पूरा हमारा पानी से घिरा हुआ है तो हमें इसके लिए एयरक्राफ्ट करियर तो चाहिए ना भाई. इतनी बड़ी नेवी है हमारी. अभी दो हमारे बन रहे हैं INS विक्रांत एंड विशाल आर इन द मेकिंग. तो हमारा एक हम यहाँ पे छोड़ दिए एक हम यहाँ छोड़ दिए और एक हम यहाँ छोड़ दिए तो वी आर प्रोटेक्टेड. ठीक है अपार्ट फ्रॉम दैट और भी शिप्स होते हैं. इतने बड़े देश को सुरक्षित रखने के लिए हमें एयरक्राफ्ट करियर्स आर रिक्वायर्ड एंड दे आर वेरी वेरी कॉस्टली. दे आर वेरी वेरी हार्ड टू मेंटेन. ठीक है तो 2013 में कमीशन किया गया था इंडियन नेवी ने INS विक्रमादित्य को. वेस्टर्न कमांड में आता है. ठीक है इसमें स्टोबर टेक्निक हम यूज करते हैं. शॉर्ट टेक ऑफ बट अरेस्टेड रिकवरी. ये लॉन्च करने की टेक्निक होती है एयरक्राफ्ट को किसी भी एयरक्राफ्ट करियर से. ठीक है ना. एडमिरल गोर्स्कोव देखो अभी जैसे मैंने बताया था एडमिरल गोर्स्कोव को कन्वर्ट किया था हमने INS विक्रमादित्य में. यूक्रेनियन वॉरशिप था उससे बनाया गया था. बाकू था. बाकू ने 91 तक सर्व किया और गोर्स्कोव ने 96 तक सर्व किया. उसको हमने एयरक्राफ्ट करियर में कन्वर्ट कर दिया इतना बड़ा जो शिप था. आगे चलते हैं थोड़ा सा बच्चों. ये देखो ये इस तरीके से था पहले कुछ. इट वॉज लाइक दैट. यूक्रेनियन शिप बाकू था ये. इसको एंड INS विराट जो था हमारा रिटायर होने वाला था. इसके पहले हमारे पास INS विराट था है ना. क्योंकि बहुत ज्यादा यूक्रेन वालों को पैसा लगता था इसको ऑपरेट. एक दिन का ऑपरेटिंग कॉस्ट इज 11 करोड़ रुपीज फॉर एन एयरक्राफ्ट करियर इंक्लूडिंग क्रू वेपन्स डीजल वीजल जो भी लगता है उसको लेके. ठीक है नया हल बनाया गया सब कुछ किया गया. इसमें एक बार में 1800 लोग या सेलर्स इसमें एक साथ रह सकते हैं. INS विराट था जो इसके पहले जिसको अभी रिटायर कर दिया गया. R22 बोलते थे और इसको R33 बोला जाता है नेवी के टर्म्स में. ठीक है ना. विराट वॉज अ कैंटोर क्लास करियर जिसने 30 साल नेवी में सर्व किया और उसको ग्रैंड ओल्ड लेडी बोला जाता था. विक्रमादित्य सिग्निफिकेंट अपग्रेड है INS विराट को. उसमें स्की जंप का यूज होता है. कैटोबार कैटापुल्ट अरेस्टेड रिकवरी होती है इसमें और कॉस्ट एफिशिएंट टेक्नोलॉजी इसमें यूज होती है पर्टिकुलरली जहाज को लॉन्च करने के लिए. इट्स समथिंग इट लुक्स लाइक दिस. वेल व्हाइल इट वाज अंडर कंस्ट्रक्शन अंडर मेकिंग इट वाज लाइक दिस. कैन यू सी इट गाइस. यस सर. नाउ डिस्प्लेसमेंट की बात कर लेते हैं. पहला पर्टिकुलरली इसका विराट का डिस्प्लेसमेंट हुआ 28,700 टन. इसका तो बहुत ज्यादा है. इसका डबल है लगभग. ठीक है अप्रोक्सीमेटली टू टाइम्स. स्पीड इज 28 नॉट. इसकी थोड़ी सी स्पीड ज्यादा है. 26 एयरक्राफ्ट को कैरी कर सकता था. इस 36 एयरक्राफ्ट को विक्रमादित्य कैन कैरी है ना. 36 फाइटर एयरक्राफ्ट इट कैन कैरी एंड द एयरक्राफ्ट दैट वी इंडियन नेवी यूज ऑन विराट सॉरी विक्रमादित्य इज MiG-29K. ठीक है इट्स अ रशियन एयरक्राफ्ट. करियर बोर्न फाइटर्स पर्टिकुलरली वी कॉल इट सी हैरियर्स नाउ रिटायर्ड. कामोव 28 सीकिंग ALS ध्रुव चेतक हेलीकॉप्टर्स. ठीक है ना. इसका जो मोटो है स्ट्राइक फार स्ट्राइक श्योर. एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट नहीं है बट याद रखना तुम लोग. कभी किसी ने पूछ लिया नेवी में जाया गया. अनिकेत इज देयर साक्षी इज देयर यू गाइज आर द नेवी गाइज पर्टिकुलरली तो याद रखना. ठीक है इट ऑल्सो हैज अ मॉडर्न कम्युनिकेशन सिस्टम्स गाइज. स्टेट ऑफ द आर्ट टेक्नोलॉजी यूज होती है डिफेंस में. जितने भी वेपन सिस्टम्स होते हैं आप जो सोच रहे हो ना आज की डेट में उससे 20 साल आगे हो रहे होते हैं उनके उनके पास जो टैक होता है. दिस इज 20 ईयर्स अहेड दैट यू गाइज माइट बी यूजिंग राइट नाउ. ठीक है एवरीथिंग गेट्स टेस्टेड इन डिफेंस फर्स्ट देन गेट इन टू द नॉर्मल पीपल्स हैंड. ठीक है तो मॉडर्न कम्युनिकेशन कॉम्प्लेक्स है. डेटा सिस्टम्स और ये सब बहुत ज्यादा एडवांस हैं. नेवी सेंट्रिक ऑपरेशन ये कैरी कर सकते हैं. इसकी वजह से इंडियन ओशियन रीजन में क्या हुआ है हमारी ना जो वो है ना इंपॉर्टेंस वो बढ़ी है. लोगों को ना थोड़ा सा खौफ पैदा हुआ इंडिया के खिलाफ कि इनके पास एयरक्राफ्ट करियर है दे कैन सेंड देयर एयरक्राफ्ट एनी टाइम. ठीक है तो मैरी टाइम सिक्योरिटी हमें विक्रमादित्य की मदद से काफी मिलती है. इट्स लुक्स लाइक दिस. दिस इज द फ्लाइट डेक ऑफ दिस करियर. यहाँ से एयरक्राफ्ट टेक ऑफ करता है बच्चों. दिस इज द स्की जंप पर्टिकुलरली दैट वी कॉल इट स्की जंप. दिस इज कॉल्ड स्की जंप.
और जब आएगा लैंड करने के लिए आएगा तो यहाँ पे लैंड करेगा इस वाले पे, यहाँ से इसको, ये इसका वो होता है एलिवेटर होता है, इससे नीचे जाते हैं एयरक्राफ्ट को स्टोर कर देते हैं या फिर उसी के ऊपर रैंप पे खड़ा कर देते हैं। इट्स लाइक दिस INS चक्रा। अब चक्रा इज अ सबमरीन, हमारे पास तीनों तरफ से नेबर जो हैं थोड़ा सा खतरा पैदा करते हैं, इसलिए हमारे पास सबमरीन भी है जो पानी के अंदर चलती है, ठीक है ना। INS चक्रा 3 ये नवल सबमरीन है हमारे पास, है ना। ये फोर्थ लार्जेस्ट नेवल पावर है हमारी इंडियन नेवी, चौथी सबसे बड़ी नौसेना है, ठीक है ना। तो उसको हमें बचाने के लिए क्या है, हमें वो चाहिए, सबमरीन चाहिए। जिबूती, ग्वादर, हम्बनटोटा और कैकू, ये हमारे पास अलग अलग पोर्ट्स हैं जो कि स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स जो चाइना ने बनाया हुआ है उससे बचाव करने में हमारी मदद करेंगे। अब अगर मैं सबमरीन की बच्चों पर्टिकुलरली बात करता हूँ तो थोड़ा सा सबमरीन को देख लेते हैं हम लोग। इंडिया सबमरीन हमारे पास 13 डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन हैं, जिसमें से कि 7 से 8 ऑपरेशनल हैं एट एनी गिवन टाइम। 1 न्यूक्लियर पावर्ड अटैक सबमरीन है, कौन बताएगा उसका नाम क्या है? INS अरिहंत, न्यूक्लियर पावर। और चक्रा, यस सर, ये लीज पे ली हुई है रशिया से हमने, ठीक है, पर्टिकुलरली। तो चाइना के पास 56 हैं, पाकिस्तान के पास 5 है, 72 यूएस के पास हैं, फ्रांस के पास 8 से 12, रशिया के पास 40 हैं लगभग। तो अगर कंपेयर करें तो हमारे पास वी हैव लिमिटेड अमाउंट बट वी आर वेल एफिशिएंट इन दैट। अच्छा, अब तीन तरीके की बच्चों सबमरीन होती है पर्टिकुलरली, कैन बी क्लासिफाइड इनटू 3 टाइप। बैलिस्टिक मिसाइल आर्म न्यूक्लियर सबमरीन, मोस्ट क्रेडिबल प्लेटफॉर्म फॉर स्ट्रेटेजिक डिटरेंस, सबसे ज्यादा खतरनाक लेवल की सबमरीन यही होती है, ठीक है, सबसे ज्यादा खतरनाक। एक सेकेंड रुको, मोस्ट डेडली सबमरीन, देन न्यूक्लियर पावर्ड अटैक सबमरीन, वी हैव डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन और स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन दैट वी कॉल इट, ठीक है। इंडिया इज द 6th कंट्री, हमारा 6वें नंबर पे आता है, यूएस, रशिया, यूके, फ्रांस, चाइना के बाद हम लोग के पास 6वें नंबर पे है, ठीक है ना। सबमरीन होने का फायदा क्या होता है, सबमरीन के बारे में थोड़ा सा जान लो कि हाई स्पीड्स पे 25 नॉट की स्पीड से ज्यादा पे पानी के अंदर चल सकती है, मैनोवेबिलिटी बहुत ज्यादा होती है, न्यूक्लियर प्रोपल्शन की वजह से एंड्यूरेंस बहुत ज्यादा होता है, फायर पावर बहुत खतरनाक होती है, टॉर्पीडोज ले जा सकती है, शिप में छेद कर सकती है नीचे ही नीचे से वो, है ना, और मैरीटाइम बैटल स्पेस को सेव कर सकती है, यानी कि गेम ही चेंज कर सकती है अगर आपके पास अच्छी सबमरीन है तो। 2012 में हम लोगों ने सबमरीन लीज की थी 10 साल के लिए अकुला 2 क्लास की, जिसको भी बोला गया INS चक्रा, और 22 तक इंडियन नेवी में सर्व करेगी। द टू कंट्रीज आर ऑल्सो वर्किंग टू एक्सटेंड, इसकी लीज को बढ़ाया जाने की कोशिश करी जा रही है। एडमिरल सुनील लांबा जब नेवी के लिए अकुला 2 क्लास के लिए गए थे वो लोग 2 नई सबमरीन के लिए, तो उन्होंने इस बारे में भी बात करी थी, तो माइट बी पॉसिबल कि लीज उसकी बढ़ा दी जाए अगले 10 साल के लिए। हम लोगों ने इनके साथ कोलैब भी किया ताकि हम अपनी खुद की सबमरीन भी बना सकें नेवी के लिए, है ना, और परचेज करना और लीज करना में क्या अंतर होता है ये थोड़ा सा, बस यही है कि हम किसी से उधार लेते हैं कोई चीज, उसको उसके बदले का पैसा देते हैं, और परचेज करने में टोटली ओनरशिप हमारी हो जाती है, हमें टूटेगा फूटेगा जो भी होगा वो सब हम ही करेंगे उसके साथ, ठीक है। अच्छा, ये इसके बारे में वी विल नॉट गो इनटू दैट मच अमाउंट ऑफ डीप नॉलेज इज नॉट रिक्वायर्ड। अब आ जाओ, डिस्ट्रॉयर क्या होता है, एंटी एयर एंड एंटी सबमरीन वारफेयर में यूज होता है डिस्ट्रॉयर। हमारे पास डिस्ट्रॉयर बच्चों कौन कौन से हैं, INS कोलकाता, दिल्ली, राजपूत, राणा, मैसूर एंड INS कोच्ची, ठीक है, ओके, दीज आर द डिस्ट्रॉयर्स पर्टिकुलरली जो कि मेन जो फाइटिंग शिप्स होते हैं। व्हाट इज प्रोजेक्ट 15B? प्रोजेक्ट 15B में क्या किया गया है, स्टेल्थ गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर बनाए जाएंगे। प्रोजेक्ट 15 भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था, विशाखापट्टनम क्लास डिस्ट्रॉयर बनाए जाएंगे, इसमें INS विशाखापट्टनम, INS इम्फाल, INS मरमागोवा, INS पोरबंदर, ये बनाए जाएंगे कुछ शिप्स, है ना। ये मझगांव डॉक लिमिटेड MDL इसके द्वारा बनाए जाएंगे, और ये क्या है, कोलकाता क्लास जो वर्जन है ना, कोलकाता, कोची, ये वाले दिल्ली वाले, इनसे थोड़ा सा ना इम्प्रूव्ड वर्जन है इनका, स्टेल्थ टेक्नोलॉजी इसमें यूज होगी। INS इम्फाल, वर्ल्ड वॉर टू में बैटल ऑफ इम्फाल कोयमा हुआ था उस दौरान के, उसके नाम पे बनाया गया है। एवरी शिप हैज इट्स सम ओन सिग्निफिकेंस ऑन द बेसिस ऑफ सम हिस्ट्री, तो ये यूज होता है बच्चों, ठीक है ना। अब मैं तुम्हें एक बार थोड़ा सा वापस लेके जाऊंगा नेवी वाली टैक की तरफ जो कि है लूसेंट की तरफ, पर्टिकुलरली लूसेंट में सारा इन्फो है ऑलरेडी तुम लोगों के पास में। जस्ट गिव मी अ मोमेंट,
अभी हमने बताया था कि INS विक्रमादित्य इज द एयरक्राफ्ट करियर. डिस्ट्रॉयर में हमारे पास कौन कौन से हैं? मैसूर, दिल्ली, मुंबई, राजपूत, राणा, रंजीत, रणवीर, रणविजय, कोलकाता, कोची एंड चेन्नई. दीज आर द डिस्ट्रॉयर्स. ये याद रखना कौन सी कैटेगरी में फॉल करेगा. फ्रिगेट्स में अगर बात करूं, शिवालिक, सतपुड़ा, सह्याद्री, तलवार, त्रिशूल, टबर, तेग, तर्कस, ये फ्रिगेट्स होती हैं पर्टिकुलरली जो सामान वगैरह के लिए यूज होती हैं. अमोर्ता, कदमत, किल्टन, ब्रह्मपुत्र, ब्यास एंड बेतवा. फिर गाइडेड मिसाइल्स में हमारे पास फ्रिगेट शिप है गोमती. कॉर्वेट शिप में हमारे पास भी कुछ और शिप्स हैं जैसे पूरा है, किर्च है, पुलिस है, करमुक है, ये सारे हमारे कॉर्वेट शिप्स हैं बच्चों, ठीक है. ऑफशोर पेट्रोल व्हीकल्स हैं, पेट्रोल व्हीकल्स होते हैं कुछ जो कि गश्त वगैरह लगाने के काम आते हैं. सुकन्या, सुभद्रा, सुवर्णा, सावित्री, सुजाता, सरयू, सुनैना. फ्लीट टैंकर्स तेल वगैरह सप्लाई करते हैं, ज्योति, आदित्य, दीपक एंड शक्ति. स्मॉल फाइटिंग शिप में INS त्रिकांत है. सर्वेइंग शिप में सर्वे करते हैं निरूपक, इन्वेस्टिगेटर, जमुना, सर्वेक्षक, संध्यक, दर्शक एंड सर्वेक्षक, ये सारे हैं. तो ये कुछ कैटेगरीज हैं, इसके बारे में यू शुड हैव एन आइडिया गाइस, ठीक है. सबमरीन्स में बात करते हैं तो स्कॉर्पियन क्लास, चक्रा क्लास, सिंधु घोष क्लास एंड सिसुमोर क्लास, ये तरीके की सबमरीन है हमारे पास. INS कलवारी, दिस इज स्कॉर्पियन क्लास. इसमें दूसरी जो सबमरीन आई है वो है INS खंदेरी, और एक और आई है उसका नाम बताएगा कौन, बताएगा मुझे स्कॉर्पियन क्लास में तीसरी सबमरीन का नाम क्या है, बताओ बच्चों. कैन एनीवन टेल मी, बताओ. सर INS राजपूत. बेटा आई एम आस्किंग अबाउट द सबमरीन, आई एम आस्किंग अबाउट द सबमरीन. INS खंदेरी, दैट इज योर टास्क. यू जस्ट पुट अप इन द कॉमेंट और जस्ट टेल मी आफ्टर फाइंडिंग आउट की क्या है, वॉट इज द नेम, ठीक है. चक्रा इज अ न्यूक्लियर क्लास सबमरीन. सिंधु घोष में सिंधु घोष, सिंधु ध्वज, सिंधुराज, सिंधुवीर, सिंधु रत्ना, सिंधु केसरी, सिंधु कृति, सिंधु विजय एंड सिंधु शस्त्र. दीज आर द सिंधु घोष क्लास की ये डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन. देन सिसुमार क्लास, ये छोटी सबमरीन है, सिसुमार, संकोच, सल्की, ठीक है, ये सारी चीजें हैं और ये इसमें यूज होती हैं पर्टिकुलरली. तो बच्चों यही सारी चीजें थी जो कि हमें डिफेंस में जानने की जरूरत है. अगर मैं मिसाइल्स के बारे में बात कर लेता हूँ, अब आते हैं थोड़ा सा मिसाइल्स देख लो और उसके बाद बैटल एक्सरसाइज, देन क्लास विल बी डन. अग्नि 5 इज व्हाट इज कॉल्ड इज इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल. एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट, यानी कि बहुत बड़ी रेंज होती है इस मिसाइल की, 5,000 किलोमीटर ये लोग चले, ये मिसाइल चली जाती है. इसको बोलते हैं ICBM. अग्नि 5 डेवलप्ड बाय DRDO, वी कॉल इट डिफेंस डेवलपमेंट एंड रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन पर्टिकुलरली वी कॉल इट. एंड भारत डायनेमिक्स लिमिटेड इसको मैन्युफैक्चर करता है. DRDO ने डिजाइन करी, R&D करी और BDL बनाती है, ठीक है. बैलिस्टिक मिसाइल की ट्रेजेक्टरी पे अभी बात करूंगा आगे कैसे होती है. ICBM इसकी रेंज है 5,500 किलोमीटर बच्चों. कैन यू सी दिस स्क्रीन, विजिबल टू ऑल ऑफ यू? यस सर. 5,500 किलोमीटर, 5,500 किलोमीटर तक ये फायर कर सकती है. अग्नि सीरीज की मिसाइल थी बच्चों. एक प्रोग्राम आया था हमारा IGMDP जब उस टाइम पे अब्दुल कलाम उसके वो हेड हुआ करते थे, मतलब इंटीग्रेटेड गाइडेड मिसाइल डेवलपमेंट प्रोग्राम. इसमें हमने एक सीरीज ऑफ मिसाइल्स बनाई थी, 1982 में लॉन्च हुआ था. इसमें अग्नि और ये सारी क्लासेस की मिसाइल आई थी सारी की सारी. अग्नि 5 जो सबसे एडवांस नेविगेशन में, गाइडेंस में, इंजन में, वॉर हेड में, ठीक है ना, हायर रिलायबिलिटी है, लॉन्गर सेल्फ लाइफ है, लेस मेंटेनेंस है, एनहांस मोबिलिटी है इसकी. अग्नि सीरीज की बात करते हैं तो देखो, अग्नि 1 इस इज कॉल्ड शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल, अग्नि 2 मीडियम रेंज बैलिस्टिक मिसाइल, रेंज है 2,000 से 2,500 किलोमीटर, अग्नि 1 की 700 से 1,200, अग्नि 3 इंटरमीडिएट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल 3,000 किलोमीटर से 5,000, अग्नि 2 प्लस 2,500 से 3,500 किलोमीटर, अग्नि 5 ICBM 3 स्टेज 5,000 to 8,000 किलोमीटर की इसकी रेंज है. तो ये हमारी मिसाइल्स है पर्टिकुलरली, ठीक है. इसकी कैटेगरीज आपको पता होना चाहिए. अग्नि 5 के बारे में अगर मैं ज्यादा डीप डाउन जाऊंगा तो वो एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट नहीं है. ब्रह्मोस के बारे में क्वेश्चन एफकेट में पूछा गया है. ब्रह्मोस इज अ सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल बच्चों, ठीक है. अब ये था ब्रह्मपुत्र और रसिया की एक नदी है मोस्कवा, उसके नाम से बना है. ब्रह्मपुत्र और मोस्कवा को मिला दिया तो ब्रह्मोस बना दिया नाम, ठीक है. ये है जॉइंट वेंचर इन दोनों के बीच का, किसके किसके बीच का, DRDO और रसिया का जो कंपनी है मोसिनो त्रोनिया, इसके बीच का. नीड ऑफ ब्रह्मोस क्यों थी, ये सारी जो थी बैलिस्टिक मिसाइल्स थी, अग्नि पृथ्वी जितनी भी थी हमारी, उनकी ट्रेजेक्ट्री जो होती है ना वो इस तरीके से होती है. यहाँ से फायर करोगे, यहाँ पे जाके एक हाइट तक जाएगी, फिर वो ड्रॉप करती है.
क्रूज मिसाइल की ट्रेजेक्टरी कैसे होती है, लेट अस सपोज दिस इज अ माउंटेन, ये आपने फायर करी, ये ट्रेजेक्टरी इसकी लो लेवल पे फ्लाई करती है, रडार की पकड़ में नहीं आती और एकदम से पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ टारगेट हिट करती है। बनाई जाना चाहूं मैं तो व्हाट इज एमआरवी, मल्टीपल एंट्री रिकवरी व्हीकल्स होते हैं। एमआईआरवी क्या होता है, मल्टीपल इंडिपेंडेंट टारगेटर एंट्री, यानी कि इसके अंदर क्या होता है, नॉर्मल मिसाइल होती है ना, ये खुल जाता है जब वो टारगेट के पास पहुंचती है। एमआईआरवी में क्या होता है, बहुत सारे टारगेट्स एक साथ वो ले जा सकती है, यानी अलग अलग टारगेट एक मिसाइल के अंदर अलग अलग वॉरेट डाल दो तो अलग अलग टारगेट को एक ही मिसाइल हिट कर देगी इस तरीके से। इसके पास कितने हैं, एग्जाम में नहीं आने वाला बट यू हैव इन योर नोट्स। अब एक क्वेश्चन बनता है तुम्हारा, हम लोग इंडिया वर्किंग कर रहा है अग्नि सिक्स पे जिसकी रेंज होगी 8 से 10,000 किलोमीटर, भविष्य में आएगी, वी विल सी इट, ठीक है। निर्भय इज अ सबसोनिक क्रूज, इस पे क्वेश्चन एग्जाम में आ रखा है बच्चों, दिस इज कॉल्ड अ सबसोनिक क्रूज मिसाइल, ठीक है ना। लोअर देन द स्पीड ऑफ साउंड, बहुत स्लो स्पीड से जाती है, सबसोनिक सुपरसोनिक फास्टर देन द स्पीड ऑफ साउंड, सबसोनिक लोअर देन द स्पीड ऑफ साउंड यानी मैक 0.8 से कम, और हाइपरसोनिक मोर देन मैक 5। BrahMos-2 is a cruise missile of hypersonic nature. तो निर्भय के बारे में बात करो तो it's a subsonic cruise missile. इंडिया की इकलौती subsonic cruise है, इसके बारे में याद रखना, पेपर में क्वेश्चन आ रखा है, ठीक है। निर्भय के बारे में ही बात हो रही है, क्या होता है, 1500 से 1600 केजी का वेट होता है इसका, इंडिया में बनी है, 450 किलो का वॉरहेड ले जा सकती है, लेंथ इज 6 मीटर, टर्बोजेट टेक्नोलॉजी पे यूज, टर्बोजेट टेक्नोलॉजी है इसकी। अब थोड़ा सा मैं तुम्हें निर्भय की वो फोटो दिखाता हूँ किस तरीके से है निर्भय, पर्टिकुलरली ये देखो, इट लुक्स समथिंग लाइक दिस, ठीक है ना। अब्दुल कलाम आइलैंड इज हमारा है ओडिशा कोस्ट पे, पहले इसको व्हीलर आइलैंड बोला जाता था, इसका नाम चेंज हो गया है अब्दुल कलाम साहब के नाम पे। इट्स अ सबसोनिक लॉन्ग रेंज अटैक क्रूज मिसाइल, 200 से 300 किलो वॉरहेड ले जा सकती है निर्भय जो है। अब निर्भय के कंपेरिजन में अगर बात करो ना तो पाकिस्तान की बाबर आती है और यूएस की टोमाहॉक आती है, टोमाहॉक के बराबर होती है, टोमाहॉक बहुत फेमस मिसाइल है वर्ल्ड में 1983 से यूज हो रही है और निर्भय भी यूज होना चालू हुई है बच्चों। तो दीज आर द नेवी टैक्स दैट यू नीड टू नो एंड वी आर डन विद दिस, एंड व्हाट इज द एल्स दैट इज रिमेनिंग, कोई बता सकता है मुझे, एक एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज डिफेंस के अंदर रह गई वो क्या होता है, इस पे क्वेश्चन बनता ही बनता है, क्या सर, डिफेंस एक्सरसाइजेस, चाइना के साथ हम लोग एक्सरसाइज करते हैं, एनुअल ज्वाइंट एक्सरसाइज होती है ना, ये होती है हैंड इन हैंड, चाइना के साथ जो हमारी एक्सरसाइज होती है उसको बोलते हैं हैंड इन हैंड, ठीक हैपन्स विद चाइना। नेपाल के साथ हमारी होती है एक्सरसाइज सूर्य किरण, हर 6 महीने पे होती है, कभी एक बार इंडिया में एक बार नेपाल में, ठीक है ना। बांग्लादेश के साथ होती है हमारी संप्रीति, स्ट्रेंथन द टाइज करने के लिए हमने संप्रीति करते हैं बांग्लादेश। श्रीलंका के साथ होती है एक्सरसाइज मित्र शक्ति, ये आर्मी की एक्सरसाइज है पर्टिकुलरली, ठीक है ना। यूएस के साथ होती है हमारी युद्धाभ्यास, इंडियन आर्मी एंड यूएस आर्मी के बीच में होता है हमारा युद्धाभ्यास, एनुअल होती है, 2004 से हो रही है, ठीक है। इसके साथ साथ अगर मैं बात कर दूं, एक्सरसाइज वज्र प्रहार भी होता है, वज्र प्रहार होता है स्पेशल फोर्सेस ऑफ यूएस एंड इंडिया के बीच में, ये वाला एसएफएन उनके स्पेशल फोर्सेस। म्यांमार के साथ होता है इंडिया म्यांमार बीएक्स, ये 2017 में हुई थी। मलेशिया के साथ एक्सरसाइज हरिमायू शक्ति होती है, इंडोनेशिया के साथ एक्सरसाइज गरुड़ा शक्ति हम लोग करते हैं, एनुअल मिलिट्री एक्सरसाइज 2012 से स्टार्ट हुई थी। वियतनाम के साथ विनबैक 2018 में हमने किया था, मालदीव्स के साथ यूके वेरिन पे क्वेश्चन बहुत बार बना है, यूके वेरिन है मालदीव्स के साथ बच्चों, ठीक है। 2009 में स्टार्ट हुई थी, उसके बाद होती आ रही है, एनुअल है बायलेटरल दो दोस्तों के बीच में। इंडिया के साथ होती है, रशिया के साथ इंदिरा होती है, ट्राई सर्विस मिलिट्री एक्सरसाइज है ये, ठीक है ना। अभी लास्ट टाइम बबीना में हुई थी झांसी में। ओमान के साथ होती है अल नागा, 2015 से हो रही है। जापान के साथ होती है धर्मा गार्डियन, फर्स्ट ज्वाइंट इलेक्ट्रिक 2018 में हुई थी मिजोरम में। थाईलैंड के साथ होते हैं एक्सरसाइज मैत्री,
ड्रिल्स वगैरह हम लोग कंडक्ट करते हैं, यूके के साथ होती है अजय वॉरियर आर्मी के टर्म्स में, कजाकिस्तान के साथ होती है प्रबल दोस्तक। ये क्वेश्चन सारे बनते हैं आपके, हल्के में मत लेना इसको, ठीक है। यूके के साथ होती है अजय वॉरियर, कजाकिस्तान के साथ होती है एक्सरसाइज प्रबल दोस्तक, मंगोलिया के साथ नोमैडिक एलिफेंट, इस पे क्वेश्चन सीरियस में आ रखा है, एक्सरसाइज नोमैडिक एलिफेंट इज विद मंगोलिया, सिसिल्स के साथ होती है लमत्ये, एंड देन सिंगापुर के साथ भी है बोल्ड कुरुक्षेत्र, एंड किर्गिस्तान के साथ होती है एक्सरसाइज खंजर। खंजर एक्सरसाइज जो है स्पेशल फोर्सेज ऑफ किर्गिस्तान एंड इंडियन पैरा स्पेशल फोर्सेज के बीच में होती है, ठीक है बच्चों। यहां तक क्लियर हुई चीजें? यस सर। इंडियन नेवी पे बात करते हैं बच्चों, श्रीलंकन नेवी के साथ हम लोग करते हैं स्लाइनेक्स, ठीक है, बाई एनियली यानी एक साल एक छोड़ के होती है, एनुअल इवेंट है पर्टिकुलरली। रशिया के साथ इंद्रा नेवी होती है, यूके के साथ हमारी नेवी एक्सरसाइज को बोलते हैं कोकण, 2004 से फ्रिक्वेंटली हो रही है। फ्रांस के साथ वरुणा होती है, ओमान के साथ नसीम अल बहार, वियतनाम के साथ सहयोग हॉपटेक, इंडोनेशिया के साथ इंड इंडो कॉर्पेट, एंड सिंगापुर के साथ सिम्बैक्स, ये एनुअल एक्सरसाइज है, ठीक है, और म्यांमार के साथ इमकोर, इंडिया म्यांमार कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल। ये नेवी की एक्सरसाइज है बच्चों, जो आपको याद रखनी है, क्वेश्चन आना ही आना है आपका हर बार। अच्छा, फ्रांस के साथ याद रखो एक्सरसाइज गरुड़ा, फ्रेंच एयरफोर्स और इंडियन एयरफोर्स के बीच में होती है, ठीक है। ओमान के साथ होती है एक्सरसाइज ईस्टर्न ब्रिगेड, हमारी ईस्टर्न ब्रिड ब्रिज, रॉयल ओमान एयरफोर्स और इंडियन एयरफोर्स के बीच में। रशिया के साथ होते हैं एविया इंद्रा, 2014 से स्टार्ट हुई है। थाईलैंड के साथ होती है सियाम भारत, डेजर्ट ईगल यूएई के साथ हम लोग करते हैं एयरफोर्स की एक्सरसाइज, एंड यूके के साथ करते हैं हम इंद्रधनुष, और यूएसए के साथ एयरफोर्स की जो एक्सरसाइज होती है उसको एक्सरसाइज रेड फ्लैग बोला जाता है, 2 वीक की एक्सरसाइज होती है, ठीक है। मल्टीलेटरल में क्या होती है, बहुत सारे देश करते हैं पार्टिसिपेट, जैसे रिमपैक है, इस पे यूएसए पार्टिसिपेट करता है और बहुत सारे 26 कंट्रीज में पार्ट करते हैं रिमपैक। मलाबार है, मलाबार में क्या होता है यूएस जापान इंडिया, ये 3 कंट्रीज इसमें पर्टिकुलरली पार्ट लेते हैं। माइलैक्स है, माइलैक्स में नेपाल और इसके बीच में जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज होती है बिम्स्टेक कंट्रीज के देशों के बीच में। पीस मिशन है, ये रशिया में होती है पर्टिकुलरली, इंडिया एंड पाकिस्तान इसमें भाग लेते हैं। संवेदना है, एक्सरसाइज संवेदना, ठीक है ना, ये ह्यूमन असिस्टेंस एंड डिजास्टर रिलीफ ऑपरेशन है पर्टिकुलरली साउथ एशियन रीजन के बीच में, है ना। कोबरा गोल्ड थाईलैंड में हर साल होती है। काकाडू 1993 में स्टार्ट हुई थी, रॉयल ऑस्ट्रेलियन नेवी के साथ ये कुछ कंट्रीज जाते हैं, ठीक है। एक्सरसाइज कोमोडो, ये भी डिजास्टर रिलीफ है इंडोनेशियन नेवी का पर्टिकुलरली, मतलब ये थोड़े से वो है। डोमेस्टिक एक्सरसाइज की अगर मैं बात करूं तो गांधी विजय है आपकी, विजय प्रहार है, वेस्टर्न कमांड कराता है, पश्चिम लहर है आपकी, ये ट्राई सर्विस मैरीटाइम कमांड कराती है, वायु शक्ति एयरफोर्स का है, और आयरन फिस्ट इसको रीनेम कर दिया गया था आयरन फिस्ट 2019 में, पोखरण में होती है राजस्थान के अंदर। तो बच्चों दीज वर फ्यू एक्सरसाइजेस जिसपे कि आपको करना है मेहनत, ये नोट्स मैं आपको दे दूंगा क्लास के बाद, एंड यू जस्ट नीड टू रिवाइज इट।